السلام عليكم ورحمة الله وبركاته رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله الحمد لله المبدئ المعيد الغني الحميد ذي اللف الواسع والعقاب الشديد من هداه فهو سعيد السديد ومن ضله فهو البعيد التريد يعلم ما ظهر وما بطن وما خفي وما علن والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء خاتم النبيين سيد المرسلين شفيع المذنبين سيد الأولين والآخرين سيدنا وحبيبنا نبينا وكريمنا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم عبده ورسوله بالهدى ودين الحق أرسل أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما آمنت بالله صدق الله العظيم ببركة إن الله ملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما کوئی زبان خاموش نہ رہے محبت کے ساتھ الصلاة والسلام عليك يا رسول الله الصلاة والسلام عليك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا خاتم النبيين الصلاة والسلام عليك يا رحمة للعالمين كلهم من رسول الله ملتمس غرفا من البحر أو رشفا من الديم منزه شريك في محاسنه فجوهر الحسن فيه غير منقسم ثم الرضا نبي بكر وعمر وأن علي وأن عثمان ذي الكرم مولاي صل وسلم دائما سرمدا على حبيبك خير الخلق كلهم بجھ گئی جس کے آگے سبھی مشعلے شمع وہ لے کر آیا ہمارا نبی کیا خبر کتنے تارے کھلے چھپ گئے پر نہ ڈوبے نہ ڈوبا ہمارا نبی خلق سے اولیاء اولیاء سے رسول اور رسولوں کا آقا ہمارا نبی اللہ کی حمد و ثنا نبی محترم نبی معظم باعث تخلیق ارض و سما صلی اللہ علیہ وآلہ آلہ و صحبہ وبارک وسلم کی بارگاہ مقدسہ میں انتہائی محبت و عقیدت کے ساتھ درود و سلام پیش کرنے کے بعد تمام تعریف اللہ وحدہ لا شریک کے لیے ہے. آج کا یہ مقدس پروگرام تاجدار ختم نبوت حضور علیہ الصلاۃ والسلام کی ختم نبوت کے حوالے سے اور اس بنیادی عقیدے کی عظمت و شان کو بیان کرنے کے حوالے سے منعقد پذیر ہے. میں صمیم قلب سے دعا گو ہوں اہلیان جلسہ کا منتظمین جلسہ کا. اللہ رب العالمین دو جہانوں کی برکتیں انہیں عطا فرمائے کہ اتنے قیمتی اور اتنے ضروری اور ایمان کے اصل الاصول موضوع سے عوام اہل سنت کو مسلمانوں کو روشناس کرانے کے لیے اور ان کے عقیدے کی تربیت کے حوالے سے اس پروگرام کو منعقد کیا. حضرت علامہ مولانا مفتی طلحہ حیدری صاحب قبلہ دامت برکاتہم العالیہ آپ بھی تشریف فرما ہیں، دیگر اور معزز علماء اور زعماء ملت تشریف فرما ہیں. میں تمام کی خدمت میں سلام عقیدت پیش کرتا ہوں. میرے دوستو بزرگو، آج کا یہ پروگرام عقیدہ ختم نبوت پر، آپ جگہ جگہ دیکھتے ہیں کہ عقیدہ ختم نبوت کا نعرہ لگتا ہے، تاجدار ختم نبوت زندہ باد، یعنی تاجدار ختم نبوت کہ جن کے سر پر اللہ رب العالمین نے ختم نبوت کا تاج رکھا ہے. آخر مسلمان اس عقیدے پر اتنا زور کیوں دیتے ہیں اور اس کا معنی کیا ہے اور اس کا مقصد کیا ہے؟ تو میں سب سے پہلے ایک بات عرض کر دینا چاہتا ہوں دھیمے دھیمے انداز میں، کیونکہ بچے بھی بیٹھے ہیں اسکول کے مدرسے کے،
मेरे बड़े भाई और नौजवान बच्चे दोस्त भी बैठे हैं ताकि ये मौजू बाकायदा, क्योंकि शोर शराबे का तो प्रोग्राम नहीं, एक मदरसा लगा है और हम इल्म दीन हासिल कर रहे हैं और दीन के ज़रूरी अकीदे को समझ रहे हैं। जो जितना वक्त हम दे रहे हैं तो हम उतने वक्त के अंदर दीन की बुनियादी बातों को समझ लें, क्योंकि यही इस पुराशोब और पुरफितन दौर के अंदर ईमान के तहफ्फुज़ का ज़रिया है। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, अकीदा ख़त्म नबूवत से मुराद अकीदा ईमान को कहते हैं। अपने जहन में समझ लीजिए, अकीदे का माना है ईमान, कि ख़त्म नबूवत पर ईमान। ख़त्म नबूवत से मुराद क्या है? ख़त्म नबूवत से मुराद आसान अंदाज में समझ लें कि इस आलम के अंदर, इस दुनिया में अल्लाह ने नबियों का सिलसिला जो भेजने का शुरू किया वो हज़रत आदम से शुरू किया। हज़रत आदम इस आलम के अंदर, इस आलम रंगबू में, इस आलम आबो गिल में, इस आलम में, इस यूनिवर्सल में सबसे पहले नबी हैं, लेकिन बनाए जाने में सबसे पहले नबी हमारे आका हैं और भेजे जाने में सबसे पहले नबी हजरत आदम हैं। अल्लाह रब्बुल आलमीन ने इंसानों की हिदायत के लिए 124,000 कमोबेश अंबिया भेजे। अंबिया नबी की जमा है। नबी अल्लाह की तरफ से अल्लाह के नुमाइंदे होते हैं, बंदों तक अल्लाह का पैगाम पहुंचाने वाले होते हैं और वह अल्लाह के महबूब होते हैं। इस दुनिया के अंदर, बार बार मैं लफ्ज़ दुनिया कह रहा हूं, इस दुनिया के अंदर हजरत आदम अलैहिस्सलाम को सबसे पहले नबी बनाकर भेजा गया और सबसे पहले रसूल, सबसे पहले रसूल हजरत नूह अलैहिस्सलाम हुए। सबसे पहले नबी हजरत आदम अलैहिस्सलाम है और सबसे पहले रसूल हजरत नूह अलैहिस्सलाम है। सही बुखारी शरीफ की हदीस है, रसूल करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाह फरमाया कि अव्वल रसूल हजरत सैयदना नूह हैं, हजरत नूह अलैहिस्सलाम। अकीदा ख़त्म नबूवत के माने को जरा समझ लीजिए कि अकीदे का माना तो समझ में आ गया, ईमान क्या? हाँ, इसका सादा सलीस तर्जुमा समझ लीजिए आप, अकीदे का माना ईमान। एक खास जहत के साथ, ख़त्म नबूवत का क्या माना है कि अल्लाह ने जो नबूवत का सिलसिला हजरत आदम से शुरू किया था बंदों की हिदायत के लिए, वो मेरे और आपके आका हरे हरे गुंबद में आराम फरमाने वाले जनाब रसूल मुकर्रम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम पर वो सिलसिला ख़त्म हो गया। सबसे पहले नबी इस दुनिया के अंदर हजरत आदम आए और सबसे पहले रसूल और नबी इस दुनिया के अंदर हजरत नूह आए और सबसे आखिरी नबी और सबसे आखिरी रसूल हमारे आका जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए। बात समझ में आई है तो सुभान अल्लाह कहें, नहीं समझ में आई तो दोबारा कहूंगा क्योंकि अकीदे की बात है। खत्म नबूवत का क्या माना होता है मेरे बच्चों? आपकी उम्र क्या है इसको छोड़िए, आप चाहे जितनी बड़ी उम्र के हों या जितनी छोटी उम्र के हों, जैसे अल्लाह को मानना जरूरी है इस तरह हुजूर को आखिरी नबी मानना जरूरी है। इसलिए आप इस अकीदे को समझ के समझ लें। खत्म नबूवत का माना है अल्लाह ने नबूवत जो चली थी हजरत आदम से, उससे सबसे आखिरी नबी अल्लाह रब्बुल आलमीन ने किसको बनाया? हमारे आका को। किसको बनाया? हमारे आका को। सबसे आखिरी रसूल भी हमारे आका अलैहिस्सलाम है। कहा जाता है कि ठीक है, हम माना समझ गए हैं जनाब, समझने के अंदाज में समझ गए कि खातमुन नबीन का माना, अकीदा खत्म नबूवत का माना है कि हुजूर सबसे आखिरी नबी है, इस पर हमारा ईमान है। इतनी बात समझ में आ गई। अब थोड़ी डिटेल, हुजूर के आखिरी नबी होने का माना जब आप समझ गए हैं कि नबूवत का सिलसिला जो हजरत आदम से शुरू हुआ था और रिसालत का सिलसिला जो हजरत नूह से शुरू हुआ था, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला वाला ने नबूवत के सिलसिले भी और रिसालत के सिलसिले भी हमारे आका पर ख़त्म कर दिए। अब हुजूर के बाद कयामत तक कोई नबी पैदा नहीं होगा। पहले एक नबी का इंतकाल होता तो दूसरे नबी पैदा होते और मबूस होते। ख़त्म नबूवत का पहला माना यह है कि हुजूर पर नबूवत ख़त्म कर दी गई, वो सिलसिले ख़त्म कर दिए गए। बात समझ में आ गई?
इसको दूसरे एंगल से आप समझिए, इसका माना यह कि हुजूर के बाद कोई नबी पैदा नहीं होगा और हमारे आका ने अपनी मुबारक उंगलियां, हमारे हाथ तो इस लायक नहीं, हमारे हाथ तो घटिया हैं, सरकार के हाथ तो बड़े आला थे, सरकार ने अपनी शहादत की उंगली जिसको सबाबा कहते हैं और दरमियान की उंगली जिसको अरबी में वुस्ता कहते हैं, ये दोनों उंगलियां हुजूर ने इस तरह करके बताई, फरमाया मेरे बाद कयामत आएगी कोई नबी नहीं पैदा होगा। तो खत्म नबूवत को हमने दूसरे एंगल से देखा, एक इसका माना यह देखा, क्योंकि बात क्योंकि बहुत जरूरी है इसलिए हर जाविये से हम इसको समझेंगे ताकि मुकम्मल तौर पर कंसंट्रेट करके सुनेंगे और दिमाग में यकीदा बैठ जाए, फिर इसको मैं मजीद आहिस्ता आहिस्ता आगे खोलूंगा। एक तो माना खत्म नबूवत का मेरे बच्चों क्या है कि हुजूर पर नबूवत खत्म हो गई, जो जो बच्चा समझ गया है मेरा वो सुभान अल्लाह का है। हजरत आदम से शुरू हुई थी हुजूर पर नबूवत खत्म हो गई, एक माना। दूसरा माना यह है कि हर नबी के बाद एक नबी पैदा होता था लोगों की हिदायत के लिए, लेकिन हुजूर के बाद कोई नबी पैदा नहीं होगा, कोई न्यू नबी, कोई जदीद नबी नहीं आएगा। ठीक है, यह खत्म नबूवत के एक माने का दूसरा एंगल है। तीसरा एंगल यह सुनिए आप कि अल्लाह रब्बुल आलमीन नबियों को अपना नुमाइंदा बनाता है, तर्जुमान बनाता है, तो अल्लाह बतौर वही के, अल्लाह जब कलाम करता है तो उसको वही कहते हैं। क्या कहते हैं जी? वही। कुरान ने कहा है वमा कान अल्लाह लियुकल्लिमहु वमा कान लिबशरि अन युकल्लिमहु, अल्लाह रब्बुल आलमीन जब किसी बशर से कलाम करता है तो इल्ला वहिया, वही के जरिए करता है, औ मिन वराइल हिजाब, या पर्दे की ओड़ में करता है, औ युरसिला अलैहि रसूल, या फिर अल्लाह रब्बुल आलमीन जल्ला वाला उसकी तरफ रसूल को भेजता है। वही का माना है जल्दी से इशारा कर देना। तो अल्लाह रब्बुल आलमीन जो अंबिया को अपना तर्जुमान बनाता है तो उस उन पर अल्लाह वही करता है। तो खत्म नबूवत का एक माना यह था कि नबूवत का सिलसिला जो हजरत आदम से चलता हुआ आया वो हुजूर पर एंड हो गया, और एक माना यह था कि हुजूर के बाद अब कोई नबी पैदा नहीं होगा। एक माना यह है कि जो शरीयत वाली वही थी, जो वही थी, वो आखिरी वही, जो पहली वही हजरत आदम पर शुरू हुई और रिसालत वाली वही हजरत नूह से शुरू हुई, अल्लाह ने नबूवत वाली वही भी जिससे रब कलाम करता है और रिसालत वाली वही भी हुजूर पर खत्म कर दी। यानी नबूवत भी आप पर खत्म, रिसालत भी आप पर खत्म, और वही का जो सिलसिला कंटिन्यू चल रहा था वो भी आप पर खत्म। तीन माने हो गए, इसको एक और एंगल से सुनिए आप। अल्लाह रब्बुल आलमीन जब नबी को भेजता था तो जिस इलाके में जो नबी आए तो नबी के सामने जिनको नबी रिप्रेजेंट करता है और जो नबी के सामने यूथ मौजूद है, कौम मौजूद है, वो नबी की उम्मत कहलाती है। हुजूर सैयद आलम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जब आखिरी रसूल हैं, आखिरी नबी हैं, तो आपकी उम्मत भी आखिरी है। आपके बाद को जब कोई नया नबी नहीं आएगा तो आपके बाद कोई उम्मत भी नहीं आएगी आपकी उम्मत की। तो आप पर नबूवत के सिलसिले खत्म कर दिए गए, आप पर रिसालत के सिलसिले खत्म कर दिए गए, आप पर जो वही का सिलसिला हजरत आदम से शुरू हुआ था वो आखिरी वही रसूलुल्लाह के सीने पर आ गई। अंबिया को ये बातें सिखाई जाती थी कि वो बंदों को क्या समझाएंगे, हलाल और हराम का क्या तरीका बताएंगे, तो उसको कहते हैं शरीयत। वो शरीयत भी रसूलुल्लाह पर खत्म हो गई। सरकार के बाद ना कोई नया नबी पैदा होगा, ना कोई नया रसूल पैदा होगा, ना नई कोई वही आएगी, नई कोई किताब आएगी, ना कोई शरीयत आएगी। ये सिलसिला खत्म हो गया। ये अपने पूरे मुकम्मल मफहूम के अंदर इस अकीदे को अकीदा खत्म नबूवत कहा जाता है। अब मैंने ये क्यों डिटेल से बात की है, क्योंकि ये सादा इलाका है, इसमें ऐसे इस किस्म के बहरूपीय लोगों को गुमराह करने आ भी जाते हैं, क्योंकि जाहिर सी बात है हम औलिया से अकीदत रखने वाले हैं, तो कुछ लोग जो इस्लाम दुश्मन हैं वो पीरान निज़ाम का हुलिया ओढ़ के आ जाते हैं। हालांकि पीरान निज़ाम अल्लाह के वली, वो तो हमारे दिल के धड़कन है, लेकिन यूनिफॉर्म उनकी तरह पहन लेते हैं,
अंदाज इख्तियार कर लेते हैं, नित नए फितने जैसे गोरशाही वगैरह ये पैदा हुए। इन खबीसों ने खुद को पहले पीर मशहूर किया, बाद में फिर कहने लगे हम पर वही भी आती है, जिब्रील भी आते हैं। तो अकीदा नहीं, नहीं मैं तो हुजूर को आखिरी नबी मानता हूं। तो अगर कोई ये कहे कि मैं हुजूर को आखिरी नबी मानता हूं और फिर साथ में ये कहे कि मुझ पर वही आती है, तो वो बदबख्त खत्म नबूवत का मुनकिर है और काफिर है। तवज्जो है, खत्म नबूवत का सिर्फ ये माना नहीं मेरे बच्चों कि इतनी बात सिर्फ तस्लीम कर ली जाए कि हुजूर आखिरी नबी हैं। तवज्जो है, सिर्फ ये बात तस्लीम कर ली जाए कि हुजूर पर रिसालत खत्म हो गई, नहीं, उसके साथ ये बात भी तस्लीम की जाए कि हुजूर की शरीयत आखिरी है, आपके बाद किसी पर शरीयत नहीं आएगी। हुजूर पर उतरने वाली वही आखिरी है, आपके पास किसी पर वही नहीं आएगी। हुजूर की उम्मत आखिरी है, आपके बाद कोई हल्का उम्मत नहीं कहलाएगा। और आप पर उतरने वाली किताब आखिर है, इसके बाद कोई सहीफे और फरिश्ता किसी के पास नहीं आएगा। तवज्जो है आपकी, ये क्यों है? इसलिए कि कुछ लोग जैसे गुलाम मिर्जा अहमद कादियानी मलऊन, जो अपने आप को अहमदी कहते हैं, लोगों को गुमराह करने के लिए खुद को अहमदी कहते हैं। ये सदर मार्केट है ना, जो मोबाइल मार्केट, इसके पीछे इनकी इबादतगाह है, उस पर मीनारे भी लगाए हुए हैं। कई मुसलमान ऐसे हैं, बल्कि जो हमारे जो अभी गवर्नर बने ना किशोरी साहब, वो भी एक दिन कहने लगे कि मैं मस्जिद समझकर अंदर घुस गया। तो मैंने कहा उस पार्टी के साथ तो ताल्लुक नहीं था जो यार्ड बनाकर उनकी मस्जिद बना रहे थे, तो शायद वो आपको शक गुजरा हो। तो हम तो पहले से आवाज लगा रहे हैं कि इस्लाम के अकीदे का तहफ्फुज़ किया जाए। ये गवर्नर साहब जो मौजूदा आए, इनका भी ये बयान है, ये सदर मोबाइल मार्केट जो है ना, बाकायदा ये केस चल रहा है, FIRें कटी हैं, लेकिन जाहिर सी बात है उनको एड मिलती है तो फिर फैसला नहीं देते। नाम ये लेते हैं कि मुल्क इस्लामी है, नाम ये लेते हैं कि हम अदल से काम करेंगे, नाम ये लेते हैं कि हमें एविडेंस चाहिए। हमारे आईन के अंदर ये मसला लिखा हुआ है कि जो हुजूर अलैहिस्सलाम के बाद किसी बंदे को नबी कहे नया, तो वो काफिर है, उसका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है। बात बिल्कुल ठीक है। मिसाल के तौर पर आप एक तंजीम को रिप्रेजेंट करते हैं, एक बंदा आकर कहे कि मैं इस तंजीम का कायद हूं, आप कहेंगे भाई कायद तो हमारा यही है, हम बरसों से जानते हैं। उसने कहा मैं यही हूं, तो जो लोग उसके पीछे चल पड़े तो वो आपकी तंजीम का कहलाएगा नहीं। तो आपको ये आजादी, ये राय है कि आप अपनी आइडेंटिटी और अपनी शनाख्त को बचाएं कि नहीं। वो कहेगा जनाब आप उसके ऊपर केस कर सकते हैं, झगड़ा होगा, इसलिए कि वो आपकी आईडी चुरा रहा है, वो आपका कायद नहीं है, आपका कायद तो ये है। वो कहते हैं जनाब इस तंजीम का कायद ये भी है। तो लिहाजा इसलिए मुसलमान वो है जो हुजूर को अपना नबी कहता है और आखिरी नबी कहता है, और हुजूर के बाद कोई नबी पैदा हो जाए इस बात को ना माने। मुसलमान किसको कहते हैं? अल्लाह को एक मानने के साथ, हुजूर की रिसालत को कबूल करने के साथ, आखिरत के अकीदे को मानने के साथ, तमाम जरूरियात दीन को मानने के साथ मुसलमान वो कहलाता है, तवज्जो करना, कि जो ये अकीदा रखे कि हुजूर के बाद कोई नबी पैदा नहीं होगा। लेकिन अगर कोई अपने आप को कहे कि मैं खुदा को भी एक मानता हूं, कयामत को भी मानता हूं, रसूलों को भी मानता हूं, लेकिन हुजूर के बाद फला बंदे को मानता हूं कि इस पर वही आती है और ये नबी है, तो मुसलमानों को ये अथॉरिटी, ये इजाजत आजादी राय से हासिल है कानूनी तौर पर कि वो ये कहें कि ये मुसलमान नहीं है। क्योंकि मुसलमान होने के लिए सारे अकीदों के साथ ये अकीदा उसी अकीदे की तरह लाजिम है कि हुजूर आखिरी नबी है और आपके बाद कोई नबी पैदा नहीं होगा। ये जो खुद को अहमदी कहते हैं झूठे, जबकि ये कादियानी है, कादियान, तवज्जो है आपकी, मैं दरमियान ही से मौजू इसलिए छेड़ रहा हूं फिर हदीस सुनाता हूं। कादियान हिंदुस्तान के अंदर, उनके पंजाब का एक जिला है गुरदवासपुर, गुरदवासपुर जो हमारे सियालकोट के बिल्कुल सामने हैं, ठीक है। तब्दीली सरकार ने वहां बॉर्डर बनाया, उसके अंदर भी चक्कर कुछ और था। बिल्कुल हमारे सियालकोट का बॉर्डर जो हमारा आता है दरिया रावी के साथ, जहां पाकिस्तान खत्म होता है इंडिया शुरू होता है,
तो सामने जो इंडिया का पहला इलाका जम्मू के नीचे लगता है वो है गुरुद्वारसपुर। तवज्जो है आपकी, गुरुद्वारसपुर मौजूदा हिंदुस्तान और भारत का, पंजाब का एक जिला है गुरुद्वारसपुर, हमारा सियालकोट है पाकिस्तान के अंदर, समझ रहे हो? तवज्जो से सुनो, क्योंकि जितने तुमसे वोट लेते हैं ना जबानों के नाम पर, बाद में ये उनका जूता खाते हैं लंदन में जाकर और फिर उनके यहाँ पर लोगों को मारते हैं। लेकिन अल्हम्दुलिल्लाह हम मुसलमान हैं, हुजूर के गुलाम हैं, इनकी गर्दनों पर पांव रखकर खत्म नबूवत का नारा लगाएंगे। और इनकी बदमाशी और शौकत को तो खुदा ने तोड़ दिया, जलील कर दिया, और दर धोबी के कुत्ते हैं ना घर के ना घाट के। मैंने कहा तुमने रसूलुल्लाह की इज्जत पर हाथ डाला है, खुदा ने तुम्हारी इज्जत को नीचे कीचड़ में मिला दिया है और तुम जलील हो जाओगे, ये कराची में देख लेना, क्योंकि तुमने हुजूर की दस्तार पर हाथ डाला है। जिस दिन तुमने हुजूर से माफी मांगी खुदा तुम्हें दोबारा कराची में उरूज देगा। लेकिन ये नहीं हो सकता कि रिफत मुस्तफ़ा कॉन्फ्रेंस भाई हमारे और बाद में कादियानी को सपोर्ट करें, और मैं तेरे मुंह पर कहता हूं तू जलील होगा, और अगर खत्म नबूवत के सकीदे को समझने के बाद भी तू उसकी तायद करता है तो तू जा जो करता है कर ले। इसलिए कि अल्लाह रब्बुल आलमीन ने मोमिन के ऊपर गर्दन रखी इसलिए है कि वो मुस्तफ़ा के नाम पर कुर्बान हो जाए। जब तुझे अपने कायद से वफादारी है तो हमें फिर मोहम्मद रसूलुल्लाह से वफादारी है। यही गज यही मैदान है मेरे दोस्तों, झंडे कफन पर लपटने से कोई जिंदा जन्नती नहीं होता, हुजूर की खत्म नबूवत का दाग जो ले जाए वो जन्नती होता है। बात समझ रहे हैं आप? तवज्जो कीजिए मेरे दोस्तों बुजुर्गों, जो गलती है वो एक्सेप्ट करनी पड़ेगी। आप जिस दायरे तक रहे हमने कभी कुछ नहीं कहा, लेकिन तुम्हें इतनी जरूरत हो गई शैतानों कि तुम रसूलुल्लाह के गिरेबान तक हाथ ले जाओ और ये कहो कि अगर हमारी हुकूमत का गलबा हो जाए तो फिर हम यार्ड बनाएंगे जिसमें हर मसलक की मस्जिद होगी, कादियानी की मस्जिद होगी। मैंने कहा पहले अपनी मुखालिफ जमात का सेक्टर खोल लो फिर हम तुम्हें माने। जब तुम्हें वो गवारा नहीं है तो मुसलमानों को रसूलुल्लाह के दुश्मन कादियानी गवारा नहीं है। बताओ इंसाफ की बात है कि नहीं? हम सख्ती कर रहे हैं या हम पर सख्ती की जा रही है? कहलाते हो सरकार के नाम पर, नामों के आगे तुम्हारे हुसैन लिखा होता है और गद्दारी रसूलुल्लाह से करते हो। तवज्जो है आपकी, मैं मुसलमानों से खिताब कर रहा हूं जिसके लिए जबान नस्ल बाद में है, हुजूर की गुलामी पहले है। हम मुहाजिर बाद में हैं, पठान बाद में, सिंधी बाद में है, बलोच बाद में है, हुजूर के गुलाम पहले हैं। हमें खानदान की तरह बैठे हैं यहां पर क्योंकि सबको अल्लाह ने हुजूर के कलमे की तौफीक अता फरमाई। हम एक दूसरे के दिल में मोहब्बत रखते हैं इसलिए कि ये चेहरे रसूलुल्लाह की मोहब्बत के लिए चमक रहे हैं। और मुसलमान वही है जब माँ बाप को रसूलुल्लाह पर कुर्बान कर दे तो सियासी लीडर की क्या औकात है। ला युमिनु अहदुकुम हत्ता कुना हब्ब इलैही मिन वालिदिही व वलदी व नासि अजमईन। रसूलुल्लाह ने फरमाया तुम में वो शख्स मोमिन नहीं हो सकता जब तक अपने बाप माँ अपने बच्चे और हर अजीज रिश्ते को मुझ पर कुर्बान ना कर दे। मैंने कहा तुमने बोलने पर मजबूर किया है, तुम हुजूर की तरफ आओगे तो फिर हम अपने बस में नहीं रहेंगे क्योंकि कलमा हमने हुजूर का पढ़ा है और हुजूर पर निछावर हो जाना ही नमाज और कलमे का मकसद है। अपनी इज्जत कराना चाहते हो हुजूर की शरीयत के आगे गर्दन झुकाओ, ये टोपियां तुम्हारे कदमों में रखेंगे। इतना हौसला है हमारे अंदर, तुम हुजूर की शरीयत के आगे गर्दन झुकाओ और हुजूर के हक पर डाका ना डालो, हम ये नहीं देखेंगे कि तुम्हारे मुंह पर दाढ़ी है कि नहीं, ये टोपियां तुम्हारे कदमों में रखेंगे। लेकिन अगर तुम बहुत बड़े बदमाश बनकर लोगों को धमकी दो और सरकार की खत्म नबूवत पर हाथ डालकर हुजूर के दीन के सबसे बड़े दुश्मन कादियानियों को तुम रास्ता दो और उनको मुस्लिम डिक्लेयर करके मुसलमानों के अंदर घुसाओ तो हम सीनों पर गोली तो खा सकते हैं लेकिन भेड़ियों तुमको इंशाल्लाह कराची में रहने नहीं देंगे। फिर हम बोलिए ताजदार खत्म नबूवत। मेरी बात का मकसद समझिए, हम बात हुजूर की गुलामी की कर रहे हैं। तवज्जो है कि जिनके नाम पर मां की इज्जत भी कुर्बान है और बेटी की इज्जत भी कुर्बान है। अब मैं आपको आगे बढ़ा रहा हूं, सुनिए। पहले तो आपने खत्म नबूवत का माना समझ लिया मेरे भाइयों, अब मैं आपको एक छोटी सी स्टोरी सुनाता हूं जो हकीकत पर मबनी है। अब आप देखिए 2022 चल रहा है, ठीक है, 1900 का जब साल शुरू हुआ, जो 1900 की पूरी सदी हम गुजार आए मेरे भाई, तवज्जो है आपकी। मैंने कहा माओ ने तो हमें दूध पिलाकर लोरी सुनाई थी कि मैं सो जाऊं या मुस्तफा कहते कहते, खुले आंख सल्ले अला कहते कहते,
हम किसी के मुखालिफ नहीं हैं, हम किसी से बुग्ज़ नहीं रखते, हम किसी अच्छे आदमी से बुग्ज़ रखकर अपनी कब्र को काला क्यों करेंगे। बंदा इस चादर पहनने से मुसलमान नहीं होता, मुसलमान के लिए दिल साफ रखने से मुसलमान होता है। हम किसी से दुश्मनी नहीं करते, ना किसी की दिल आजारी करना चाहते हैं, लेकिन जब तुम हुजूर के हक पर हाथ डालोगे तो तुम्हारे गिरेबान तक हाथ डालना ही हमारे ईमान का मकसद होगा। तुम अपने मिशन से वफादार हो, हम रसूलुल्लाह से वफादार हैं। बोलिए ताजदार खत्म नबूवत। अब सुनिए मेरे दोस्तों, 2022 बहुत संजीदगी से इस गुफ्तगू सुनिएगा और ऐसी कोई हरकत मत कीजिएगा जो बेतवज्जो ही की हो। 2022 चल रहा है ना, यानी इस नई सदी 20th century और 20वीं सदी को शुरू हुए कितने साल हो गए, 22 साल मेरे भाइयों, कितने, ऐसा ही है। इससे पहले जो हमने सदी छोड़ी है वो 19वीं थी, ठीक है। 19वीं सदी शुरू हुई और उसका एक साल गुजरा, 1901, हिंदुस्तान का इलाका गुरदासपुर, जब पाकिस्तान तो 1947 में बना है ना, ये मैं 1901 की बात कर रहा हूं। 1901, हम किसी पर हमले की बात नहीं कर रहे, हम डंडे उठाने वाले नहीं, गर्दन काटने वाले नहीं, लेकिन इस मुसलमान होने की हैसियत से अपनी कौम को रसूलुल्लाह के हक पर अवेयर करने का हक हम रखते हैं। जब जबान के लिए अवेयर किया जा सकता है तो हुजूर के लिए नहीं किया जा सकता। अबे जब सूबे के लिए किया जा सकता है तो जिनके नालायन के सद के कायनात बनी है उनके हक के लिए नहीं किया जा सकता। तवज्जो है आपकी, मैं फिर कहूंगा मुसलमान बनकर मेरी बात सुनना तो सारी बातें आपको समझ में आ जाएगी। हुजूर का गुलाम बनकर सुनना तो बात समझ में आ जाएगी। मैं पहले अपनी नीयत वाजे कर चुका हूं, हम किसी के खिलाफ नहीं है, लेकिन जिसके खिलाफ होने का हुक्म खुदा कहेगा उसके मुंह पर बोलेंगे कि हम तेरे खिलाफ हैं, और जिससे मोहब्बत करने का हुक्म अल्लाह देगा उसके आस्ताने को सलाम पेश करके कहेंगे कि हमें आपसे मोहब्बत है। क्योंकि नजरियाती कारकुन वही होता है जो कायद के दुश्मन से दुश्मनी रखे और कायद के दोस्त से दोस्ती रखे, और कायनात का असल कायद कौन है, जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह। बोलो सुभान। सुनिए मेरे दोस्तों, 19वीं सदी शुरू हुई, बहुत सिंपल अंदाज में मैं हिस्टोरिकल अंदाज में आपको बता रहा हूं। हिंदुस्तान का इलाका गुरदासपुर जो हमारे सियालकोट के सामने है, उसमें एक छोटा सा नापाक गांव है जिसका नाम है कादियान। गुरदासपुर का एक गांव है उसका नाम है कादियान। वहां एक शख्स पैदा हुआ जिसकी हुलिया यह था कि वह आंख से काणा था, कपड़े में उसका पेशाब खुद निकल जाता था। तवज्जो है, उसकी अपनी किताबें हैं सीरत महदी वगैरह के अंदर, उसके बेटे ने भी लिखी। अकल से इतना आरी था कि उसे यह नहीं पाया पता हो सकता होता था कि दायां खूसा कौन सा है और बायां कौन सा है। हमेशा जब चप्पल पहनता था तो दाएं में उल्टा पांव घुसेड़ देता था और सीधे में जो है वो उल्टा उल्टे में सीधा, यानी इतना अकल से आरी था। उसको अंग्रेजों ने चाबी भरी। ये सियालकोट आता था एक छोटे से दफ्तर के अंदर, गवर्नमेंट के दफ्तर में मुलाजिम और क्लर्क था, क्योंकि हिंदुस्तान पाकिस्तान एक ही था, तो वो वहां से गुरदासपुर से सियालकोट में आता था, क्लर्क था। इसकी आजाद तबीयत को देखकर, क्योंकि कुछ कुरान और सुन्नत भी जानता था, पढ़ लिया जैसे हिंदू भी पढ़ लेते हैं, इसकी आजाद तबीयत को देखकर अंग्रेजों ने यह देखा कि जनाब हमें एक बंदा ऐसा चाहिए कि जो बोलने में तेज हो, खतीब बहुत अच्छा हो, लोगों को कन्वे कर ले, तबीयत में सादगी भी हो कि लोगों को रहम आ जाए, और हम उससे कोई बहुत बड़ा दावा करा के मुसलमानों को डिवाइड और रूल, जो गोरा हमेशा करता है डिवाइड एंड रूल, दोनों को लड़वाओ और राज करो। तो 1901 में रूए जमीन के सबसे मलऊन आदमी जिसका नाम मिर्जा कादियानी था, उसने 1901 में कहा मैं मोहम्मद रसूलुल्लाह हूं। और 1908 में वो गिलाजत के अंदर मर गया। तो इसके मानने वालों को कादियानी कहा जाता है, समझ गया सिंपल अंदाज में, कादियानी कहा जाता है। अब आप बताऊं मैं आपको कि इनका अकीदा क्या है। मिर्जा, मैं बहुत दयानत के साथ बात कर रहा हूं, पूरी दुनिया सुन रही है और वो भी रबुआ में सुन रहे हैं, सुन लीजिए इस बात को।
कि एक तो जबा मुसलमानों का किया जा रहा है और कहते चीखो भी नहीं, हमला हम पर हो रहा है। मिर्जा कादियानी का, क्योंकि इसका नाम गुलाम अहमद था लेकिन इसको गुलाम अहमद कहना गुलामों की अहमद की तोहीन है। तो मिर्जा कादियानी, मेरे दोस्तों इसका बेटा है मिर्जा बशीर, उसकी किताब है अल कलिमतुल फसल, ये नेट पर मौजूद है, आप लिखें। वो दौर गया कि आप शाह साहब के पास आएंगे या मुफ्ती साहब के पास आएंगे और पूछेंगे आपने जो हवाला दिया वो कहां पर है। मैंने कहा वो दौर गया, अभी आपके हाथ में स्मार्ट मोबाइल है, आप जो मुसलमानों पर जुल्म हो रहा है वो देखिए। हमें अपना मुद्दा अपना मकसद बयान करने भी नहीं दिया जाता, और जब हम अपने दलाइल से अपने हक मांगते हैं तो तारीख पर तारीख आती है, तारीख पर तारीख आती है। या ये जर खरीद सियासतदान जो वोट यहां से लेते हैं लेकिन नॉमिनेट वो कहीं और से होते हैं और उनको एफएटीएफ और दिगर फंडिंग के नाम पर वर्ल्ड बैंक की तरफ से एक मंशूर और चार्टर दिया जाता है कि डब्बे में तो तेरे दो वोट थे, असल में तो वोट डब्बे में मुसलमानों ने खत्म नबूवत के नाम पर लिया था, लेकिन अगर उनको ले आएंगे तो वो सबको नंगा कर देंगे। तो हमारा भरम गोरे कहते हैं कैसे चलेंगे, तो डब्बे भरे होते हैं इस्लाम के नाम पर, शाम को डब्बा चेंज हो जाता है क्योंकि नॉमिनेट वहां से होता है। मैंने कहा तुम्हारी मां ने अगर तुम्हें जना है ना, कराची का कोई भी हल्का रख दो, हम तुम्हें बताएंगे इस्लाम का पावर क्या है, लेकिन इलेक्शन इंसाफ के साथ हो और हम बताएंगे कि असेंबलियों में जो बैठे हैं इनको मुंतखब गोरों ने किया है और जमीन पर जो चल रहे हैं अल्हम्दुलिल्लाह ये मुस्तफा के गुलाम है। असेंबलियों की कुर्सियां तुम्हारी है लेकिन गली कराची की आज भी रसूलुल्लाह के गुलाम। मैं दरमियान में कुछ हालात हाजिरा पर भी बोल रहा हूं, वक्त मुख्तसर है तो 10-12 मौजू को मिलाकर मैं आपके सामने पेश कर रहा हूं, गौर कीजिएगा आप। मेरे दोस्तों बुजुर्गों, इसका बेटा मिर्जा बशीर, अभी आप लिखिए, जो लिखना चाहे अपनी 4G खोलें, गूगल पर लिखें अल कलिमतुल फसल, अल कलिमतुल फसल, उसमें सफा नंबर 54 पर मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी का पर की नबूवत, झूठी नबूवत पर मानने वाले ने उसके बेटे मिर्जा बशीर को कहा कि मिर्जा साहब, जब हम मिर्जा कादियानी साहब आपके अब्बा को नबी कहते हैं तो कलमे में हम ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह क्यों पढ़ते हैं, उनका नाम दरमियान में क्यों नहीं डालते। अब जाहिर सी बात है वो अपनी बकवास सही कर रहा है कि जब हम इसको नबी मानते हैं तो कलमे में मोहम्मद रसूलुल्लाह क्यों पढ़े, इसका नाम बीच में क्यों नहीं लाते। अब मिर्जा देखो, उनके घर की बात बता रहा हूं, ये जमीन फट सकती है फिर दुरुस्त हो सकती है लेकिन इस हवाले को कोई रद्द नहीं कर सकता जो मैं आपको बता रहा हूं, और अभी ये नेट पर मौजूद है ये किताब अल कलिमतुल फसल। वो क्या लिखता है, वो कहता है नहीं बेटे, हमें कलमे के अंदर मिर्जा जी का नाम डालने की जरूरत नहीं है। वो कहता क्यों नहीं है, जब हम इनको नबी मानते हैं तो क्यों नहीं है। तो कहता बेटा इसलिए जरूरी नहीं है कि मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम दो दफा पैदा हुए हैं, एक दफा मक्का में अब्दुल्ला और आमिना के घर पैदा हुए हैं और एक दफा कादियान के अंदर पैदा हुए हैं। यानी वो क्या अकीदा रखते हैं, सुनो मेरे भाइयों, अल्लाह अकबर, इस गलीज हरामजादे के लिए अकीदा रखते हैं माजल्ला, सरकार की मासूम शख्सियत के सारे नबी मिलकर उनसे बराबरी ना कर सके। कहते हैं कि जनाब इसकी शक्ल के अंदर हुजूर ही पैदा हुए, मुझे जरा दिल पर हाथ रखकर बनाना, कोई जज्बातियत नहीं, एक सादा मुसलमान होकर बताना कि जो यकीदा रखे कि हमारे इस बंदे की शक्ल में मोहम्मद रसूलुल्लाह दोबारा पैदा हुए हैं और ये रसूल है, मुझे बताओ कि क्या ऐसा अकीदा रखने वाले को ये मुसलमान की शनाख्त है। बताइए, मुसलमान की शनाख्त ये है कि हुजूर के बाद दूसरे को ये कहे कि दोबारा हुजूर इसकी शक्ल में पैदा हो गए और ये रसूल है, ये मुसलमान की शनाख्त है? नहीं। मुसलमान की शनाख्त क्या है कि हुजूर आखिरी नबी है, यही मुतालबा पूरी दुनिया से मुसलमान करता है। वो जबरदस्ती अंग्रेज हमारे अंदर इनको दाखिल करने की कोशिश करते हैं कि ये मुसलमान है, मुसलमान है, मुसलमान है। हम कहते भाई हमारी आइडेंटिटी ये नहीं है, ये जिसको नबी मान रहा है, हमारी आइडेंटिटी और हमारी आईडी मुसलमानों की ये है जो मोहम्मद रसूलुल्लाह को आखिरी नबी मानते हैं। और ये जो खड़े होकर
जो मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को नबी कह रहे हैं, तो ये हमारे हैं ही नहीं, क्योंकि ये हमारी आईडी नहीं है। तो जब हमारी आईडी नहीं है तो इसको आप हमारी आईडी देकर इसको मुसलमान क्यों डिक्लेयर कर रहे हो? पूरी दुनिया में मुसलमान शोर मचाता है, लेकिन उसके शोर को कहा जाता है ये एक्सट्रीमिस्ट है, ये दहशतगर्द है, ये जुल्म करने वाला है। मैंने कहा अगर यही बात है तो मुझे ये बात बताओ कि अगर कराची के अंदर, पाकिस्तान के अंदर कोई बंदा जाली डॉलर बनाए, जाली डॉलर बनाए या बर्तानिया के पाउंड जाली बनाए और उसको मार्केट में राइज करे, तो अमेरिका उसको गिरफ्तार करेगा कि नहीं करेगा? बोलो, करेगा ना? तवज्जो है आपकी, करेगा। बर्तानिया उसको गिरफ्तार करेगा कि नहीं करेगा? करेगा। वजह क्या बनेगी? वो कहेगा कि जनाब ये अथॉरिटी हमारी है, तुम हमारी आईडी को चैलेंज कैसे करते हो? मैंने कहा जब तुम्हारे असल नोट के मुकाबले में जाली नोट बनाए तो हम तुम्हारे मुजरिम, तो इन्होंने जो जाली नबी बनाया है तो हम मुसलमान, अगर हकीकी नबी की बात करें तो इनको हमारी आईडी देकर तुम मुसलमान करार कैसे दे सकते हो? बात समझ रहे हो? असल कादियानी से मसला हमारा आइडेंटिटी और शनाख्त का है। देखो, मुसलमान अगर इंतहा पसंद होता तो हिंदू से भी लड़ता, लेकिन इस पाकिस्तान में हिंदू रहते हैं, सुकून से सोते हैं। हमारे इलाकों में भी होंगे, हमारे वतनी भाई, कोई कुछ नहीं बोलता उनको, ये वतन में लेते हैं, सिटीजन है जनाब, इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान अकलियत रह रही है। सिख नहीं रहते इस मुल्क में? बोलो, ईसाई रहते हैं, यहूदी रहते हैं, उनसे झगड़ा क्यों नहीं है? आप कहेंगे शाह साहब आसान सी बात है, उससे हमें कोई खतरा ही नहीं है। मैंने कहा क्या खतरा नहीं है? कह लगे उनकी इबादत खानों का नाम अलग है, उनकी बोलचाल अलग है, उनकी मजहबी रसूमात अलग है। तो जब हमारी आईडी चुराते ही नहीं है वो, उनकी शनाख्त अलग, हमारी शनाख्त अलग है, तो जब अलग अलग हैं तो फिर इख्तलाफ कैसे? तो कादियानियों से क्यों है? इसलिए है कि ये मुसलमान नहीं है लेकिन अपनी इबादत खानों को मस्जिद कहते हैं। ये मुसलमान नहीं है, मुसलमानों की आइडियोलॉजी अल्हम्दुलिल्लाह, सुभानअल्लाह, जजाकअल्लाह ये लफ्ज बोलते हैं। ये मुसलमान नहीं है, मुसलमानों वाले नाम रखते हैं। ये मुसलमान नहीं है फिर कुरान को हाथ में रखते हैं। तो लिहाजा हमारी शनाख्त ये चुराते हैं, इससे हमारे ईमानों के लिए खतरा है। जिस तरह खुद गवर्नर बोल गया सिंध का कि कादियानियों की इबादत खाना था, शक्ल उसकी मस्जिद की थी, मैं अंदर चला गया तो पता चला ये कादियानी है। तो मैंने कहा यही इख्तलाफ है, आइडेंटिटी और आईडी का इख्तलाफ है। हिंदू से झगड़ा इसलिए नहीं कि उसकी शनाख्त और हमारी शनाख्त और है, लेकिन अगर वो अपने मंदिर पर मस्जिद लिखेगा तो झगड़ा शुरू हो जाएगा। लेकिन आप देखिए कादियानी मुसलमान नहीं है फिर वो खुद को मुसलमान कहता है। तो चाहिए कि हक इंसाफ पसंद हो तो तुम हमारा साथ दो और जाली बंदे को पकड़ो, लेकिन जालिमों तुम जालिमों उन जालियों को लॉन्च करते हो, उनको वीजा देते हो, यूरोप और जर्मनी बुलाते हो, बर्तानिया बुलाते हो और उसके जरिए यहां पर ऐड आता है और यहां के सियासतदान सूबे के नाम पर, जुबान के नाम पर, पंजाबी जुबान, उर्दू जुबान, पश्तो जबान का नाम लेकर इलेक्शन लड़ते हैं और उसके बाद उनसे माल लेकर कादियानियों को हमारे गली कूचों के अंदर लेकर आते हैं। यही वो कराची है जहां पर एक एक तंजीम मस्जिद की कमेटी को भगाकर अपने लौंडों को मस्जिद में ले आती थी कमेटी में और इमाम को कहती थी खत्म नबूवत पर नहीं बोलना। मैंने कहा तू तो अपना नाम हुसैन पर रखता है, मुसलमान कहता है और खत्म नबूवत पर नहीं बोलना, हुजूर को आखिरी नबी वाली तकरीर नहीं करना। मैंने कहा इसका तेरे 90 से क्या ताल्लुक है, क्यों तो ये बात करता है? लेकिन खुदा ने तुम्हें भी जलील किया, तुम्हारी नस्ल को जलील किया और आज जमीन पर वही नारा लग रहा है जो अर्श पर खुदा ने रखा था कि ताजदारे खत्म नबूवत जिंदाबाद। तकरीरें मौजूद है 2007 की। मैं सिर्फ ये समझाना चाहता हूं जिसको दिल दे रहे हो ना तो दिल सियासतदान को नहीं देते, दिल मोहम्मद रसूलुल्लाह को देते हैं। इनसे दोस्ती करो उतनी जैसे टिश्यू पेपर से कहते हैं, टॉयलेट टिश्यू पेपर यूज करके फेंक दिया, ये यूज करने वाले हैं। इनको दिल में नहीं बिठाया जाता, दिल में अल्लाह रसूल होते हैं। ऐ नौजवानों, तुमने इनको दिलों में बिठाया, तुम मुसलमान मां बाप की औलाद हो, तुमसे काम क्या लिया? इस कराची में सलीम अब्बास जैसे कई शेरों को सिर्फ इसलिए मार दिया गया कि वो हुजूर को आखिरी नबी पर तकरीर करता, इसलिए वोट दिया था। वोट देने वाले सारे आशिक रसूल, ये गली में रहने वाले उर्दू बोलने वाले सारे आशिक रसूल मुसलमान हैं।
غوث پاک کے ماننے والے, غریب نواز کے ماننے والے, تو یہ ظلم ہوا. اور میں پھر کہتا ہوں خدا سے ڈر کر لا الہ الا اللہ. جب تک تم حضور کی اس گستاخی سے توبہ نہیں کرو گے, ہم بھی دیکھتے ہیں. کہتے آج آئے گا یا کل آئے گا, میں نے کہا ہم بھی دیکھتے ہیں. ہم نے تو قرآن میں یہ سنا ہے, ان الذین یؤذون اللہ ورسولہ لعنہم اللہ فی الدنیا والآخرہ. اللہ نے فرمایا حبیب جس نے تجھے تکلیف دی, اللہ کو تکلیف دی, خدا نے اس کو دنیا میں بھی لعنت کی اور آخرت میں بھی لعنت کی ہے. اپنی عزت کرانا چاہتے ہو, رسول کی عزت کرو. خدا کی قسم ٹوپیاں تمہارے قدموں میں رکھنا, ہمارا ایمان ہوگا کیونکہ تو رسول اللہ کا غلام ہے. توجہ ہے آپ کی. اب آپ دیکھیے, تو مرزا غلام احمد قادیانی جس نے جھوٹا نبوت کا دعویٰ کیا, معاذ اللہ, اور اس کی کتابیں اس حوالے سے بھری پڑی ہیں جھوٹے نبوت کے دعوے کی, اور پھر علماء کوششیں کرتے رہے, قوم کو اویئر کرتے رہے. کچھ کہانیاں سمجھ رہے ہو, کس سے سمجھ رہے ہو؟ توجہ ہے آپ کی. اس دن میں نے فاروق بھائی کو ہاتھ ملا کر کہا, میں نے کہا حضرت عروج نہیں آئے گا. کہنے لگے کیوں شاہ صاحب؟ میں نے کہا توبہ کرو. میں نے کہا اس زمانے میں بھی میں نے آپ کو کہا تھا کہ جب آپ کا طوطی بولتا تھا اور آپ پرچی بھیجاتے تھے بوری بنے گی, میں نے کہا نہیں بنے گی انشاءاللہ, نہیں بنے گی. نام رسول اللہ کا لے رہے ہیں. یہ معصوم امام ظاہراً کہہ رہا ہوں, ظاہراً لفظی لغوی اعتبار سے, جو نظام الدین اولیاء کا نام لینے والے, غریب نواز کا نام لینے والے, غوث اعظم کی گیارہویں والے, ان کو تم نے یہ کیا. میں نے کہا دیکھو نمرود, ایک بات میری سننا, ہنسنا نہیں. میں کوئی جذبات میں نہیں, اللہ سے ڈر کر باتیں کر رہا ہوں. میرے سے مائک لے لیجئے, بات نہیں کروں گا. مائک دو گے تو اپنے آقا کی بات کروں گا. اور آپ بھی کر رہے ہیں, کوئی میں ساہوکار نہیں ہوں, کوئی پاک و پارسا نہیں ہوں, آپ بھی یہی کر رہے ہیں. میرے دوستو بزرگو, دیکھو حضرت ابراہیم علیہ السلام کے مقابلے میں ان کا دشمن کون تھا؟ نمرود. ارے اس نے خدا ہونے کا دعویٰ کیا, اللہ نے کچھ نہیں کہا. توجہ ہے آپ کی. کیسا رب مستغنی ہے, اس کو پرواہ ہی نہیں. کہا جا تو نے خدا, تجھے ڈھیل دیتے ہیں بعد میں دیکھ لیں گے تجھے. لیکن جیسے ہی وہ حضرت ابراہیم کے مقابلے پر آیا, اللہ نے گاڑ دیا اس کو. یہ سن لینا, یہ قاعدہ ہے میرے دوستو. حضرت موسیٰ کے سامنے کون تھا؟ فرعون. اللہ استغفر اللہ. فرعون نے خدائی کا دعویٰ کیا, رب نے ڈھیل دی. لیکن جب حضرت موسیٰ کے سامنے توہین میں آیا, اللہ نے سمندر میں غرق کر دیا. اور علماء نے لکھا کہ خدا تو بے نیاز ہے, وہ اپنے دشمن کو پرواہ نہیں دیتا, لیکن جب اس کے محبوبوں کے سامنے کوئی آتا ہے تو ایک سیکنڈ قدرت برداشت نہیں کرتی ہے. لا الہ الا اللہ. میرے بڑے بھائیو, میں اللہ کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں یہ قدرت کا قانون ہے. اللہ کی قسم اٹھا کر کہتا ہوں یہ قدرت کا قانون ہے. اب مجھے بتائیے بت پرستی کتنا بڑا گناہ ہے. سارا مکہ بتوں کو پوچھتا تھا, بت پرستی. حضور نے فرمایا شرک کرنا معاذ اللہ ایسے جیسے خدا کو گالی دینا. بخاری شریف. اتنا بڑا گناہ ہے. توجہ ہے آپ کی. لیکن رب نے کچھ کہا نہیں. لیکن جب اسی ابو لہب نے حضور پر انگلی اٹھائی, اے محمد صلی اللہ علیہ وسلم تم نے ہمیں اس لیے بلایا تھا؟ یہی ابو لہب 360 بتوں کے آگے سجدہ کرتا تھا, اللہ کے حق کو چھوڑتا تھا. رب نے کچھ نہیں کہا, ڈیل دی. لیکن جب حضور پر انگلی اٹھا کر بات کرنے لگی تو قرآن اٹھا, تبت یدا ابی لہب متب. رب نے فرمایا انگلی نہیں, میں تیرا ہاتھ توڑ دوں. بولو سبحان اللہ. یہ ہے ہمارے آقا کی شان. اللہ نے فرمایا تبت یدا. یدا کہتے ہیں دونوں ہاتھوں کو. اس نے انگلی ایک اٹھائی تھی, رب نے کہا تیرے دونوں ہاتھ توڑوں. بولو نا سبحان اللہ. یہ ہے یاری. بولو سبحان اللہ. فرمایا جب تک تو میرے مقابلے پر بت کو پوچھتا رہا, تو کیڑا مکوڑا, ہم نے تجھے ڈھیل دے دی کہ تجھ سے کیا لڑے. لیکن تو نے میرے محبوب کو انگلی اٹھا کر کہا اے محمد. اللہ نے فرمایا تو نے انگلی اٹھائی میرے محبوب کو, تو نے میرے مصطفیٰ کو انگلی دکھائی. رب نے آئے تو تاری تبت یدا, برباد ہو جائیں تیرے دونوں ہاتھ. وہ تب اور وہ برباد ہو گیا. اور آپ دیکھیں تاریخ کی کتاب اٹھائیں, اس کو ایک پھونسی نکلی تھی اور اس سے اس کا بدن اتنا پھول گیا, العیاذ باللہ, العیاذ باللہ, کے بدبو سے پورا محلہ پریشان تھا. بچے اس کے بھاگ گئے,
गुलामों को बुलाया गया, वो लंबे लंबे बांस से खड्डा खोद के उसको धक्का मार मार के, जैसा माज अल्लाह अल्लाह महफूज फरमाए, कोई जानवर सड़क के करीब पड़ा होता है तो भूल कर कितनी बदबू देता है, अल्लाह अकबर, है वो इंसान लेकिन हुजूर की बेदबी कर गया, अल्लाह मुझे और आपको बचाए और माफ करे मेरे भाइयों। जब उसने हुजूर की तरफ उंगली उठाई, हुआ क्या था, सरकार ने सारे खानदान वालों को जमा किया था। वही वाकया जो आपने हदीस में पढ़ा है, फरमाया मुझे बताओ अगर इस पहाड़ के पीछे से कोई लश्कर आ रहा है, उस जमाने में ट्राइब पर कबीलों पर हमला लश्कर करते थे, तो हुजूर ने फरमाया इस पहाड़ के पीछे जबल अबी कुबैस, जो मक्का शरीफ गया है वो जानता है, खाना काबा के सामने जो महल बना हुआ ये जो पहाड़ है, ये दुनिया का पहला पहाड़ है। हुजूर ने फरमाया इस पहाड़ के पीछे से एक लश्कर आ रहा है, ऐ मक्का वालों मान लोगे, पहला इंट्रोडक्शन हुजूर का। उन्होंने कहा जी मान लेंगे। फरमाया देखा तो तुमने नहीं है, कह लगे नहीं आप सच बोलते ना, झूठ कभी नहीं बोलते, आपके कहने पर मानेंगे। तो हुजूर ने फरमाया जब मेरे कहने पर इस पहाड़ के पीछे जो लश्कर है देखा नहीं मान रहे हो, तो मेरे कहने पर ये मान लो कि अल्लाह एक है। उस वक्त अबू लहब बिद का रिश्ते में चचा था, जाहिरन बता रहा हूं, और उसने खड़े होकर गुस्से में कहा, आपने हमारे बुतों के बारे में कहा, कौन है खुदा माजल्ला, और उंगली उठाकर इस तरह माजल्ला लियाजुबिल्ला उंगली हुजूर की तरफ ऐसे की और कहा, ऐ मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, ऐ मोहम्मद तुमने हमें इसके लिए बुलाया था। हुजूर ने आंखें बंद की और वही उतरी, अल्लाह ने फरमाया तब्बत यदा अबी लहब, हबीब इसने उंगली किसके आगे उठाई। और कुरान ये बात करता है मेरे दोस्तों बुजुर्गों, अल्लाह रब्बुल आलमीन फरमाता है, इन्ना कफ़ैना कल मुस्तहज़ीन, हबीब तेरे दुश्मन जो बकबक करते हैं तेरे हक पर हाथ मारते हैं ना, तो तू आराम कर, उनको निपटने के लिए तेरा रब काफी है। ये मोहब्बत, बोलो सुभान अल्लाह। ये आयत नंबर भी 92 है, जो है फरमा इन्ना कफ़ैना का, अल्लाह तेरी हिफाजत के लिए काफी है, किससे, तुम जवान हो दिल रखते हो नेक मां बाप की औलाद हो और हुजूर के गुंबद की गुलामी से मोहब्बत करते हो, उस जज्बे से अल्लाह का कलाम सुनना, वो रब जिसको हम सजदा करते हैं वो रब मकाम मुस्तफा को कैसे बयान करता है। फरमा इन्ना हम कफ़ैना का, तेरी हिफाजत के लिए काफी है, किससे, अल मुस्तहज़ीन, जो तेरी तौहीन करते हैं। तो मैं डांटने के लिए या नेक और बुजुर्ग होकर बात नहीं कर रहा, अल्लाह से डर कर कह रहा हूं कि जो हुजूर का हक है खत्म नबूवत, अल्लाह अकबर, उसके बारे में जिसने कुछ किया, तो नमरूद को भी गाड़ दिया गया जबकि हजरत इब्राहिम के सामने उसको आजादी दी गई थी, लेकिन जब उसने नबी की तौहीन की उसको गाड़ दिया गया, इसलिए कि जो हुजूर के हक के सामने आगे बढ़ता है फिर रब की कुदरत उसको छोड़ती नहीं है। तवज्जो है आपकी, छोड़ती। एक शाना गुजरा कुछ दिन पहले, कहता क्रश कर दूंगा क्रश, मैंने कहा खुदा ने तुझे क्रश कर दिया है, उनके बूट पॉलिश करता है, इधर मुसलमानों को कहता क्रश कर दूंगा, तेरी ऐसी की तैसी तू क्रश करेगा। देख आज फिर खत्म नबूवत का नारा लग रहा है, बोलो सुभान अल्लाह। इसलिए तुम बने थे बड़े कि हमें क्रश करोगे, तवज्जो है आपकी, इसलिए बने थे दीन की हिफाजत के लिए, तवज्जो है। वो दूसरे आ गए जो वजीर आजम था, मैंने कहा तुम्हारे हिजड़े तो दो शेल में भाग गए, और जिनको तुम क्रश करना जा रहे थे ना वो जमीन से उठकर आसमान तक नारा लगाते लब्बैक या रसूल, दरिया जहलम भी उनके लिए छोटी पड़ जाती। तुम्हें पता ही नहीं है माओ ने दूध रसूलुल्लाह के लिए पिलाया है, 1857 के गदर में अंग्रेज उनको नहीं रोक पाया, और यही बात इकबाल ने की थी कि ये फाक कश के मौत से डरता नहीं जरा, रूहे मोहम्मद इसके बदन से निकाल दो, ये तब्दीली वालों देखो दो शेल में भागे, आधे रास्ते में धरना मुकम्मल किया। मैंने कहा तुम्हें दुनिया चाहिए थी, उनको शहादत और मकाम मुस्तफा का तहफ्फुज़ चाहिए था। हम किसी तंजीम की ताइद और नफरत की बात नहीं कर रहे, हम गुलामान मुस्तफा की बात कर रहे हैं कि जब हुजूर के हक पर कोई दस्त दराजी करेगा तो फिर मुसलमान ना बाप देखता है ना बेटा देखता है ना वतन देखता है ना बिरादरी देखता है, वो कहता है मेरा सब कुछ आप पर कुर्बान या रसूल अल्लाह, बोलो सुभान अल्लाह। अब खत्म नबूवत पर मेरे दोस्तों, ये आखिरी दर्जे में, मैंने एक तो माना आपको खत्म नबूवत का बताया, कुरान कहता है वो खातमन नबी, बोलो सुभान अल्लाह।
अब आप अगर आपके जहन में सवाल आ रहा होगा कि आप इतने जोश में क्यों आए शाह साहब, मैंने कहा एक माना सुन फिर तुझे मैं हदीस सुनाता हूं। सुनो मेरे दोस्तों, जैसे अम्मा का दुपट्टा होता है ना, बच्चा अगर माँ के साथ हल्का बोले तो बहुत बुरा है, लेकिन जब बाप माँ का दुपट्टा पकड़ ले या बाप की दाढ़ी पकड़ ले तो फिर वो बेटा नहीं रहता। ऐसा खबीस और बदतमीज बेटा नहीं होता। खत्म नबूवत हुजूर के इमामे का नाम है, तवज्जो है, हुजूर की दाढ़ी मुबारक का नाम है, हुजूर के चेहरे का नाम है अल्लाह अकबर। और उम्मत वो है, एक सहाबी से किसी ने पूछा जिसने हुजूर को देखा नहीं था, हजरत अमर बिन आस से पूछा कि आप हुजूर के दरबार में कितनी दफा गए। जिस तरह आप किसी नेक आदमी से मिलकर आए और हमें पता चले कि आप एक बुजुर्ग से मिलकर आए तो हम कहेंगे यार बताओ ना कैसे दिखते थे, क्या फरमा रहे थे, जिनसे अल्लाह के लिए मोहब्बत। आप अजमेर शरीफ से आ गए, अब आप करबला शरीफ से आ गए तो बंदा पूछता मौसम कैसा था, गुंबद शरीफ का रंग कैसा था, क्या मामला थे। तो मुझे बताओ जिसने हुजूर को देखा हो, बोलो सुभान अल्लाह, जिसने हुजूर को देखा हो तवज्जो से सुना। मैंने पहले कहा गुलाम बनकर तकरीर सुनना, इस वक्त हम कुछ भी नहीं है, हमारी कोई पहचान नहीं, हमारी पहचान सिर्फ निस्बत मुस्तफा है। तवज्जो है, इस नियत से मेरे बड़े भाइयों सुनना, सरकार के सहाबी से पूछा उनके गुलाम ने मिस्र के अंदर कि आप हुजूर की खिदमत में कब कब जाते थे, उन्होंने कहा जब मौका मिलता हम तो वहीं रहते थे। अच्छा, जब देखा कि मेरे मालिक ने अच्छे मूड में जवाब दिया है तो आगे पूछता है हुजूर दिखते कैसे थे, तो उनके चेहरे का रंग बदल गया। उन्होंने फरमा तूने ये सवाल मुझसे कैसे किया, तो कहने का हुजूर माफी चाहता हूं, तो उन पर कपकपी तारी आई साहबी पर। फरमा गया इतनी दफा हूं सरकार के दरबार में कि याद नहीं, लेकिन कभी हिम्मत नहीं हुई कि कदमों से नजर उठाकर चेहरे को देखूं। बोले सुभान अल्लाह। हजरत फारूक आजम जंग में अपने मामू का सर उतार कर लाए और हुजूर के आगे फेंका, फरमाया आपके खिलाफ बकवास करता था। तवज्जो है, हजरत अबू बकर सिद्दीक ने अपने बाप को एक दिन थप्पड़ मारा जब वो ईमान नहीं लाए थे, सरकार ने फरमाया बूढ़े बाप को मारा, फरमा बक रहा था आपके खिलाफ। तवज्जो है, ये वो हदीस है, यानी ये नजरिया, और तंजीम में नजरिया उसी का वफादार होता है जो अपने लीडर के आगे किसी को खातिर में नहीं लाता। और असले लीडर, असले कायद, असले इमाम उम्मत के जनाब मोहम्मद रसूलुल्लाह, उनका जो गुलाम होगा वही इमाम बनेगा। अब सुनिए मेरे दोस्तों, कुरान कहता है मा काना मुहम्मदुन अबा अहदिन मिन रिजालिकुम वलाकिन रसूलुल्लाह व खातमुन नबियीन, मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तुम मर्दों में से किसी के बाप नहीं है और खातमुन नबियीन है। खातम खातिम दो तरह की किरात है, दोनों का माना है आखिरी। जल्दी से सुन लीजिए, आप कहेंगे कि हुजूर को आखिरी मानना क्यों जरूरी है। मैं अगर आपसे पूछूं कि अल्लाह को एक मानना क्यों जरूरी है, आप कहेंगे इससे इसके बगैर तो बंदा मुसलमान नहीं हो सकता। मैंने कहा तुझे कैसे पता चला, यही तो बड़ी सोर्स और बड़ी निस्बत से यह बात आई है। मैंने कहा बिल्कुल, जिस दलील से खुदा का एक होना साबित होता है ना, उतनी ही भारी दलील से हुजूर का आखिरी नबी होना साबित होता है। अब मुझे खुद बताओ, मैं आपके कदमों पर हाथ रखकर पूछता हूं, मुझे बताओ मेरे दोस्तों कितना जरूरी अकीदा है। इसको तुम ऑन ऑफ कर दोगे, ऐसे ऐसे कर दोगे। अब सुनिए, आप मुसलमानों ने कोशिशें की, उम्मत को अवेयर किया कि कादियानियों से बचो, ये मुसलमान नहीं है, ये खुद को मुसलमान कहते हैं, खुद का नाम मुसलमानों वाला रखते हैं, लेकिन ये मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को नबी मानते हैं, मुसलमान नहीं है, मुसलमान वो है जो हुजूर के बाद किसी नए नबी को ना माने। तवज्जो है आपकी। 1954 के अंदर बड़ा गदर हुआ इस पाकिस्तान में, क्योंकि गोरे ने माल का मुंह खोल दिया और उसने कहा, जैसे अभी मार रहे थे ना मुसलमानों को, देखा क्या कसूर था उनका, कि वो ये कह रहे थे कि जो आईन में लिखा है कादियानी मुसलमान नहीं, उसको इंप्लीमेंट करो। तवज्जो है आपकी, जो रोजाना मीडिया पर बैठकर इदारों के खिलाफ बोल रहा होता है लाडला, तवज्जो है, इसकी हुकूमत के अंदर मिर्जाइयों को बहुत कोशिश मिली और हम हर उसके सीने पर पांव रखेंगे जो उनका मददगार होगा। सुन लो, मैंने इसलिए कहा किसी तंजीम का बनकर नहीं बैठना, हुजूर का गुलाम बनकर बैठना। तवज्जो है आपकी। उस वक्त 1954 की तारीख, दो तारीख पाकिस्तान की बता रहा हूं,
1900 से चला था, 1901 में उसने झूठा नबूत का दावा किया, 1908 के अंदर मर गया। मरा भी अपनी मौत कैसे, खुद उसने एक अफवाह फैलाई। इतना बड़ा खबीस था, कहता था मुझ पर कुरान उतरा, इन्ना अनज़लनाहु कुरआनन करीबन मिनल कादियान, यानी इन्ना अनज़लनाहु फी लैलतिल क़द्र जो है इसको बनाया, इन्ना अनज़लनाहु कुरआनन करीबन मिनल कादियान। फिर भी आप हमें कहते हैं कि हम कुरान की हिफाजत पर ना बोले, तवज्जो है आपकी मेरे दोस्तों। एक किताब इसकी है तिरयाकुल कुलूब, उसमें इसने लिखा है, अरबी में वो किताब है, उसमें वो लिखता है कि सारे लोग मेरी बात को कबूल करते हैं, वयुसद्दिकूनी और मेरी तस्दीक करते हैं, इल्ला जुर्रियतिल बगाया, तौबा तौबा, बगाया बाजारी औरत को कहते हैं। वो कहता है जो मेरा कलमा नहीं पढ़ते वो सारी बाजारी औरत की औलाद है। 1974 में जब जनाब जुल्फिकार अली भुट्टो वो चीज छप कर मार्केट में आ गई, उर्दू बाजार में, उर्दू बाजार जाइए और असेंबली की सारी कार्रवाई 18 दिन की, जिसमें अटर्नी जनरल बख्तियार थे और जो फैसला मिर्जाइयों के हवाले से, कादियानियों के हवाले से दर्ज हुआ वो आया, तो उस वक्त हमारे उलमा ने, जिसमें तमाम मकातिब फिक्र के उलमा थे, लेकिन कादियानियों के खिलाफ करारदाद कायदे मिल्लत इस्लामिया अशा अहमद नूरानी सिद्दीकी ने पेश की थी। तवज्जो है, गौर कर रहे हो, और आपके इसी मलीर के हलके से हमारे उस्ताद शेखुल हदीस हजरत अल्लामा अब्दुल मुस्तफा जरी जीते थे। बोलो सुभान अल्लाह, ये मलीर लांडी के हलके से, बोलो सुभान अल्लाह। फिर तुमने कहा मौलवी था, नूरानी था, मैंने कहा वो नूरानी का नाम आज भी है, तेरा नाम कोई माई का बच्चा लेकर बता दे। इसलिए कि दीन के साथ गद्दारी, तवज्जो कर रहे हो मेरे दोस्तों, ये उलमा मौजूद आज आईने पाकिस्तान के अंदर जो मुसलमान की तारीफ है ना, अल्लामा जरी साहब रहमतुल्लाह अलैह हिंदुस्तान आजमगढ़ के रहने वाले, हिजरत करके यहां पर आए, दारुल जदिया में आपका मजार है, मलीर और लांडी की सीट से आपने इलेक्शन जीता था और MNA बनकर कौमी असेंबली के अंदर आप पहुंचे थे। उस वक्त जब डिबेट हुई थी तो आज आईने पाकिस्तान के अंदर जो मुसलमान की तारीफ है वो हजरत शेखुल हदीस मेरे दादा उस्ताद हजरत अल्लामा अब्दुल मुस्तफा जरी रहमतुल्लाह अलैह ने लिखवाई। अब सुनिए ये इबारत, मैं आपको समझाने के लिए वक्त थोड़ा ही लूंगा, सुनो। लेकिन मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी अपनी किताब में लिखता है कि जो मुझे नबी ना माने, माज़ अल्लाह, मुसलमानों को गालियां, लोग कहते हैं मुसलमान कादियानियों को गाली देते हैं, मैंने कहा देखो मैं कादियानी की किताब पढ़ रहा हूं। मिर्जा खुद अपनी किताब तिरयाकुल कुलूब के अंदर जो इबारत मैं कह रहा हूं अरबी में, नोट कर लो, अभी गूगल पर लिखो, किताब खुलेगी, वो लफ्ज लिखना, वो कहता है युसद्दिकुनी इल्ला ज़ुर्रियतिल बगाया, मेरी नबूवत और मेरे रसूल होने की तस्दीक हर बंदा करता है मगर इल्ला ज़ुर्रियतिल बगाया, बगाया बहुत गंदा लफ्ज है, तोबा तोबा तोबा, यानी बेहया औरतों को, बाजारी औरतों, कहता है जो बाजारी औरतों के बच्चे हैं वो मुझे नबी नहीं मानते। अल्लामा नूरानी ने ये उठाकर जुल्फिकार भुट्टो को दिखाया कि आप मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी को, भुट्टो साहब, नबी मानते हैं? उन्होंने कहा मौलाना क्या बात कर रहे हैं, तो कहा फिर तोहफा कबूल करें। इसने कहा जो मुझे नबी नहीं मानता वो कंजरियों की औलाद है। उस वक्त लिबरल सेकुलर सेकुलर असेंबली थी, सब तवज्जो है, खान अब्दुल गफ्फार खान का बेटा वली खान खुद मौजूद था, उन तमाम सेकुलर लोगों ने दस्तखत किया उसके ऊपर, तवज्जो है। आप कहते हो कि जनाब ये मौलवी, मैंने कहा नहीं, जिसने कलमा पढ़ा था माना कि वो सेकुलर हुआ, लेकिन उसने कहा हम दुनियादार तो हैं मौलाना लेकिन रसूल के गद्दार नहीं है। तवज्जो है, वली खान साहब के दस्तखत हैं उस पर, उसने जुमला ये लिखाना कि जो मुझे नबी नहीं मानता उनकी वालदा ऐसी है, माज अल्लाह, तो कोई मुसलमान इतनी गंदी गाली अपनी मां के लिए सुनेगा? जुल्फिकार भुट्टो साहब अपनी कुर्सी से खड़े हो गए, कहा क्या बकवास कर रहा है। मिर्जा नासिर को बुलाया गया, 18 दिन उसके साथ डिबेट हुई है, तवज्जो है। 1954 के अंदर एक मसला हुआ, तहरीक चलती रही, लेकिन देखें जब उलमा असेंबलियों के अंदर पहुंचे अल्हम्दुलिल्लाह, उस वक्त 1974 7 सितंबर 1974 को डिबेट मुकम्मल हुई और पाकिस्तान की अजीम कौमी असेंबली ने यह कानून दस्तूर पास किया कि मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी, चाहे कादियानी हो या लाहौरी हो, क्योंकि एक इनका ग्रुप लाहौरी है,
जो उसको महदी मानता है, एक कादियानी जो उसको रसूल मानता है, हमारे आईन के अंदर ये मसला दर्ज कर दिया गया। कहा कि कादियानी जो लाहौरी हो या वो कादियानी हो, वो गैर मुस्लिम अकलियत है, इसलिए मुसलमान 7 सितंबर को मनाते हैं। तवज्जो है। और फिर आगे चलकर जनरल जियाउल हक के दौर में 1982 या 85 के करीब उसकी तशरी पास हुई कि जब वो मुसलमान नहीं है तो मुसलमान की कोई भी शनाख्त वो इस्तेमाल नहीं कर सकते। तवज्जो है। मैं पुलिस वाला नहीं हूं तो सदर बाजार जाकर मैं वर्दी खरीद कर पुलिस की वर्दी नहीं पहन सकता, माना कि वहां बिकती है, मार्केट खुली हुई है ना। मैं बजाते खुद ऑफिशियल रेंजर्स का कोई सिपाही नहीं हूं, लेकिन मैं रेंजर्स की वर्दी नहीं पहन सकता। मैं ऑफिशियल ना पुलिस हूं ना रेंजर्स का कोई फर्द हूं। मैं अपनी गाड़ी के ऊपर उनकी गाड़ी का कलर नहीं कर सकता, अगर कर लिया तो गिरफ्तारी होगी। क्यों? क्योंकि आइडेंटिटी का मसला आएगा। यही बात मुसलमानों के लिए आई कि जब ये मुसलमान नहीं है तो मुसलमानों की शनाख्त नहीं इस्तेमाल करेंगे। क्या ये अपनी इबादत खानों को मस्जिद नहीं कहेंगे, ये कुरान नहीं पढ़ेंगे, ये नाम मुसलमानों वाला नहीं रहेंगे। और मुसलमानों वाले अंदाज, सुभान अल्लाह, अल्हम्दुलिल्लाह, माशाल्लाह, मौत के वक्त इन्ना लिल्लाह, ये नहीं पढ़ेंगे। ये पास हुआ, देखो कानून बन भी गया, पास भी हो गया। ये सदर मोबाइल मार्केट, सदर मोबाइल मार्केट के पीछे बाकायदा उनका इबादत खाना है। और आप क्या, हमारा गवर्नर तिशोरी साहब कहते हैं कि मैं तो खुद एक दिन ऐसे अंदर घुस गया। मीनारे बने हुए हैं, पूरी मस्जिद लगती है, मुसलमानों ने जाकर अदालत, ये नहीं कि मुसलमानों ने मीनारा तोड़ा, कानून हाथ में नहीं लिया। तवज्जो है आपकी। कितना संभल कर चले यार, कितना संभल कर चले। फिर तुम कहो कि बदमाश हम हैं, आईन की मुखालिफत वो कर रहे हैं। 26 करोड़ के करीब मुसलमान इस मुल्क में रहते हैं, लेकिन वो बर्दाश्त के साथ है कि हम पाकिस्तान में बदमनी नहीं चाहते और इंशाल्लाह नहीं चाहते। ये मुल्क हमारा है, ये तो जर्मनी और बरतानिया की पैदावार है। इनको शेयर्स ले दी जाती ताकि हंगामे हो और मईशत क्रैश करे। तो अब आप देखिए, चाहिए ये है कि जो गलत कर रहा है उसको पकड़ा जाए। 3 FIRs कटी हैं, 2 साल से अदालत के धक्के लगा रहे हैं, मुसलमान जा रहे हैं, वकला लड़ रहे हैं, लेकिन अब तक फैसला नहीं हो रहा। जबकि फैसला तो आईन ने कर दिया था ना, पता चल गया कि जनाब ये गैर मुस्लिम है। जज साहब कहते, अच्छा क्या हुआ बेटा, मीनारा लगा हुआ है? कहा, अच्छा तो मीनारा क्या होता है? तो हमारे वकील ने, मुसलमानों के वकील ने कहा कि वो सिंबल है, वो निशानी है मस्जिद की, और कादियानी मुसलमानों का शायर, शायर और सिंबल इस्तेमाल नहीं कर सकता। कहा, अच्छा अब टाइम गुजारने के लिए देखे, ठीक है फिर इस पर फतवा लेकर आओ कि जिसमें ये लिखा हुआ हो कि मस्जिद तो शायर इस्लाम है, मीनारा है कि नहीं है। इस कराची के मजबूत 15 उलमा ने फतवे लिखे। ये समझ रहे थे कि जैसे हम बिकाऊ है तो दूसरा भी कोई बिकाऊ होगा। उन्होंने कहा, यह दारुल इफ्ता बना ही रसूलुल्लाह की इज्जत के लिए। उन्होंने फतवे दिए। अब जज के सामने जब फतवा पहुंचा तो मसला खत्म हो गया ना, उस पर लिखा हुआ है, मुफ्ती अताल मुस्तफा साहब ने भी लिखा दिया। तो जब वो सामने आया मसला, अब मैं आपको सिर्फ दिल के फपूले बता रहा हूं। हम सरकार की उम्मत है, वतन हमारा, हक हमारा, हमें इतना भी इख्तियार नहीं है कि हम हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बात करें। परवेज इलाही ने पंजाब असेंबली के अंदर आयत लिखाई, मा काना मुहम्मदुन अबा हदीम रिजालिकुम वलाकिन रसूलल्लाहि व खातमन नबीयीन। मैंने कहा, यह आयत तो कादियानी भी अपने चैनल पर चलाता है, मसला आयत लिखवाने का नहीं है, इंप्लीमेंट का है। तवज्जो है। जब नौजवानों ने मेरे दोस्तों बुजुर्गों इस्लामाबाद को जाम किया और सीनों पर गोलियां खाई, तो इनकी अकलें ठिकाने पर आ गई कि बिकने वाले कुत्ते हम हैं, ये तो मुस्तफा के कुत्ते हैं, ये तो किसी के आगे नहीं बिकने वाले। तो फौरन खुद को मुसलमान शो करने के लिए, क्योंकि गलियों में घूमना पड़ेगा ना, फिर आना जाना पड़ेगा, तो लोग जब 5 साल पूरे हो जाएंगे तो लोग थूकेंगे इसके मुंह पर, तो असेंबली में लिखवा दिया, मा काना मुहम्मदुन अबा हदीम रिजालिकुम, पंजाब असेंबली, और बड़ा शोर हुआ, और निकाह नामे पर भी लिखवा दिया। मैंने कहा, जो अच्छा काम है वो अच्छा काम है, तंज नहीं करेंगे, लेकिन हुक्मरान साहब ये लिखवाना तो अवाम का काम है, आपका काम है नाफिस करना। ये तो मैं भी लिखवा सकता हूँ, 4 दोस्त बैठे, हम चंदा करें,
तो कुछ पैसा जमा करें, आपको दे दें, लिखवा दें आप, सरकार का नाम है। तवज्जो है कि हुजूर आखिरी नबी हैं, क्यों धोखा देते हो? मदीने की रियासत का नाम लेकर लिखवाना था या आतिफ मियां को जो इमरान खान गोद में बिठा रहा था उसको एक्सपोज करना था जो कैदियानियों में सबसे बड़ा दल्लाल, नाम रियासत मदीना, कहां कहां से मुसलमानों को धोखा दिया जाता है, कहीं आयत लिखकर, कहीं रियासत मदीना का नाम लेकर, और काम क्या हो रहा है कि कोडित तरीके से पर्दे के अंदर लपेट कर रसूलुल्लाह के दुश्मनों को, खंजर को रेशमी रुमाल के अंदर आगे किया जा रहा है, जिससे अकीदे और इस्लाम की गर्दन काटी जाए। तवज्जो है आपकी, खत्म नबूवत पर तकरीर कर रहा हूं, यह नहीं सुनना था तो किसी और को बुलाते, लेकिन खत्म नबूवत सुनना है तो फिर पूरी सुने आप, क्योंकि मुझे नहीं पता इसके बाद मेरी जिंदगी कितनी, ना आपको पता। कब्र में रसूल आएंगे, उनकी खुशी के लिए सच बोल दो। और मेरे आका ने कहा, मेरे बड़े भाइयों बच्चों, में हाथ जोड़कर कहता हूं, हमारे आका, उनसे बड़ा सच्चा कोई नहीं। अल्लाह के महबूब जिनके चेहरे को दर्रब कहे, वद्दुहा, ए खूबसूरत चेहरे वाले, बोलो सुभान अल्लाह, जिनके पांव के नीचे मिट्टी आए तो रब कहे, वंत हिल्लुम बिहाजल बलद, मुझे उस खाक की कसम है महबूब जो तेरे पांव के नीचे आती है। ये मकाम है, छोटा बड़े से कहे ना कि आपके जूतों पर लगने वाली मिट्टी अच्छी तो समझ में आता है, मुरीद मुर्शिद से कहे ना कि आपके जूतों की मिट्टी अच्छी, समझ में आता है। यहां रब अपने महबूब से कह रहा है, तेरे जूतों पर जो मिट्टी लगती है वो भी अच्छी। बोलो सुभान अल्लाह। ये गुंबद खजरा ऐसे हरा नहीं है, ये दिलों में ऐसे नहीं बसता, बोलो ना सुभान अल्लाह, ये आंखों में ऐसे नहीं बसता, इसमें वो है जिनके नाज भी कुदरत उठाती है। बोलो सुभान अल्लाह। नारे रिसालत, नारे रिसालत, नारे रिसालत। मेरे दोस्तों बुजुर्गों सुनिए यह बात, हुजूर ने फरमाया हक बोलो, हक बोलने से ना मौत करीब आएगी ना माल दूर जाएगा। नाम में और आप हुसैन का लें और डर जाएं यजीद से तो क्यों अपने आप को धोखा देते हो? तवज्जो, नाम ले हुसैन का जो गोद के प्यारे और उम्मत के सबसे कीमती नगीने अली असगर को शहीद करवा दे। किसी कहने वाले ने कहा, आए हुसैन, सारी उम्मत मर जाती, आपको तीर ना लगता। बोलो सुभान अल्लाह। हाय हुसैन, हाय अब्बास, हाय अली अकबर, हाय सैयदना अली असगर, तुम्हें अल्लाह ने इतना अजीम बनाया, हम मर जाते लेकिन आपको तीर ना लगता। तो करबला से आवाज आती है, ये भी देखना किसके लिए मरे। हमने कहा या हुसैन किसके लिए मरे? फरमा रसूलुल्लाह की शरीयत के लिए, कुरान के लिए। तो देख, मैं तेरे नजदीक अजीम हूं लेकिन मेरे नजदीक मेरे नाना का दीन अजीम है। लब्बैक या हुसैन, बोलो सुभान, लब्बैक या हुसैन। आप सुनिए मेरी बात, नाम ले इमाम हुसैन का कि जो शरीयत को तरजीह दे, और हम जबानों को तरजीह दें, हम सूबों को तरजीह दें, हम इलाकों को तरजीह दें। जुबान जरूरी है, इनकार नहीं करता, सूबा जरूरी है, इनकार नहीं करता, बिरादरी जरूरी है, इनकार नहीं करता, लेकिन हुजूर के सामने वो जीरो है। हुजूर मिल जाए तो फिर जबान भी प्यारी है, सूबा भी प्यारा, हुजूर के मुकाबले पर नहीं। आप बात समझ रहे? बात को इख्तिताम की तरफ ले आ रहा हूं मेरे दोस्तों बुजुर्गों। तो हुजूर सैयद आलम खातमुन नबीयीन है, बोलो सुभान अल्लाह, बोलो सुभान अल्लाह। हुजूर सैयद आलम के बाद कोई नबी पैदा नहीं होगा। 1974 में ये कानून बना, तवज्जो है। लेकिन अब आप देखें, मिर्जाइयों ने अपना इबादत खाना खोला हुआ है सदर में, तवज्जो है, और धड़ल्ले के साथ पहले अजान देते थे, अजान बंद कर दी है। ओ भाई, आप मुसलमान नहीं हो, छोटा से सिंपल मुतालबा है, मीनारे क्यों लगाए हो? तुम मिर्जा गुलाम अहमद कादियों को नबी मानते हो? हाँ। मैंने कहा जब उस हिरड़े को नबी मान रहा है तो तू मुसलमान कैसे हो सकता है? मीनारा कैसे लगा रहा है? मसला शनाख्त का है। मैं एक गोरे के मुल्क में गया तो गोरे ने हमसे कहा कि क्यों आप कादियानी को मुसलमान नहीं समझते? मैंने उससे कहा एक बात समझो कि तुम्हारी बीवी कमाती है? वो कहने का नहीं,
कि कमाता कौन है? उन्होंने कहा मैं कमाता हूँ। मैंने कहा तुम्हारी बीवी का अकाउंट खोला है? वो तो अकाउंट सब खोलते हैं। कहने लगे जहाँ खोला है। तो मैंने कहा ग्रोसरी यानी घर का खाना पीना सामान राशन और करियाने का सामान आपकी बीवी लेने जाती है? कहने लगे हाँ। मैंने कहा कैसे लेने जाती है? कहा उसका डेबिट कार्ड बना हुआ। तो मैंने कहा कार्ड कैसे? कहा बैंक में अकाउंट है। मैंने कहा पैसा किसका है? कहा मेरा है। अच्छा, मैंने कहा ठीक है, बीवी भी तुम्हारी, बैंक का अकाउंट में पैसा तुम्हारा, लेकिन नाम उसका है और डेबिट कार्ड के ऊपर नाम उसका है। कहने लगे हाँ। मैंने कहा कभी जल्दी में आप अपने कार्ड की बजाय उसका कार्ड ले जाएं और ग्रोसरी ले लें, तेल ले लिया, चावल ले लिया, सब कुछ ले लिया, काउंटर पर आकर जब आप कार्ड दें तो कार्ड वाला जब देखे कि इस पर तो औरत का नाम है और तू मर्द है, तो तू आगे से कहे मेरी बीवी फलाना है, तो मैंने कहा क्या होगा? उसने कहा ये तो मैं फंस जाऊंगा, मेरे पर केस हो जाएगा। मैंने कहा वजह क्या है? कहा आईडी। मैंने कहा यहां भी यही मसला है। उसने कहा एक्सीलेंट, आई अंडरस्टैंड, मैं समझ गया इस बात को कि बात ये है। तो मैंने कहा ये अपने बाप को भी समझाओ जो इनको पैसे दे दे के जबरदस्ती मुसलमान डिक्लेयर करते हैं। तवज्जो है आपकी? अब अदालत चले गए, क्या करे, FIR कटवाई, ठीक है, अदालत चले गए, पुलिस वाले कह रहे तुम मीनारे गिरा दो। तवज्जो है आपकी? अदालत चले गए, दरवाजा खटखटा दिया, कानून पर अमल है, शनाख्त अपनी है, क्या करेगा मुसलमान जब कुछ नहीं होता? तो फिर एक खादिम हुसैन जैसा लोगों को खड़ा करके मैदान में लेकर आता है। मैंने कहा ये होते हैं हुसैन के खादिम, लंदन जाने वाले नहीं होते, ये होते हैं हुसैन के खादिम। तवज्जो है आपकी? और आपने देखो मेरे दोस्तों, हंसने की बात नहीं, मेरा किसी तंजीम से ताल्लुक नहीं, लेकिन मैं वफादार की बेदबी करूं खुदा ना करे, मैं उनका मुरीद नहीं, मैं शागिर्द नहीं, मैं तंजीम में नहीं, लेकिन जो मेरे आका के लिए जान दे दे मैं उसकी जूती का एक पुर्जा हूं, ताजदार खत्म नबूवत, ताजदार खत्म नबूवत। हम अच्छा ना कर सके, अच्छों को सलाम तो करें यार, अच्छा ना कर सके, अच्छों को सलाम तो करें, तो अगर एहतजाज किया जाए, तवज्जो है, एहतजाज किया जाए तो फिर उसको रोकने की कोशिश की जाती है। कितनी गोलियां चली, अल्लाह अकबर, कितने शेर, अभी वीडियो उठाओ आप, कितने शेर, कितनी गोलियां, लेकिन सलाम पेश करता हूं। मैं जब लाहौर गया तो एक बच्चा 13 साल का, कितने, उसके टांग पर गोली लगी हुई थी और वो रॉड लगे हुए थे तीर नुमा जो होते यहां से, उसको देखकर मैं कांप गया, वो छोटा बच्चा। मैंने थोड़ी हमदर्दी के लिए सर पर हाथ रखा हो तो उसने नाराजगी की, कहने लगा शाहजी आप सैयद है, मैं कुछ नहीं बोलता लेकिन हमदर्दी नहीं दिखाना। और फिर रोकर कहने लगा मैं मर क्यों नहीं गया? मैंने कहा किसी का बाप इनका मुकाबला नहीं कर सकता। रूह फारूक आजम दोबारा जिंदा हुई है, रूह अली दोबारा जिंदा हुई है, इनका बाल कोई भी का नहीं कर सकता। सिर्फ मुसलमान तू लालच दिल से निकाल, तेरे से बड़ा शेर कोई नहीं हो, तेरे से बड़ा बहादुर। फंसते कौन है जिनको वीजा लगवाना होता है, क्योंकि फॉरेन अफेयर्स के अंदर उनके बंदे बैठे हैं। मैंने कहा तुम्हारे मुल्क भी मेरी जूती पर, तुम्हारे वीजे भी हमारी जूती पर। तवज्जो है, हुजूर को बेचकर हम तुम्हारे मुल्क का वीजा लें, जबकि मजलूम भी हम, कसूरवार वो, जालिम वो, हमारी सुनने की बजाय, क्योंकि उनको कई झूठा नबूवत का दावा करने वाले दुनिया में आए, उनको निपटा दिया गया। ये फितना खत्म इसलिए नहीं होता है कि बरतानिया ऐड परेड लाता है, मुसलसल कनेक्शन है, तवज्जो है, फॉर्म होता है, आप भर दें सिर्फ, अलियाज़ बिल्ला, खुदा ना करे अलियाज़ बिल्ला, भर दे कि मैं कादियानी हूं जर्मनी में, ऐसी अभी वर्क परमिट लगेगा। मैंने कहा मेरे दोस्तों दुनिया तुम्हारी भी खत्म होगी, हमारी भी होगी। परमानेंट सिटीजन लेने के बाद तू भी मरेगा, हम भी मरेंगे। ये नहीं कि तू सिटीजन लेने के बाद कोई 1,00,000 साल जी जाएगा, वो भी 60-65 में तू भी निपट जाएगा, हम भी निपट जाएंगे। फैसले होंगे उस दायमी जिंदगी में जिसमें मौत नहीं है। ये जिंदगी तो 65 साल में निपट जाएगी, लेकिन आने वाली जिंदगी वो है जो खरबों साल की, जिसमें मौत नहीं है। तवज्जो है आपकी? तवज्जो है। तो अकीदा खत्म नबूवत, अब समझा आपने कितना हसास है, कितना हसास है। और वो बदमाश कह रहा है मेरी हुकूमत आएगी तो एक यार्ड होगा ना, तो
तो उसमें मस्जिद भी होगी, कादियानियों की मस्जिद भी होगी, फलाना भी होगा। मैंने कहा आप अपना घर बचा ले सिर्फ। हाँ हाँ, हंसना नहीं। तूने मेरे आका के गिरेबान पर हाथ डाला है, तूने मलऊनों के लिए बात की है। मैंने हबीबी का दफ्तर खोला, तू उनका दफ्तर कहाँ खुलवा रहा है? तवज्जो है तेरी ऐसी की तैसी, तू हुजूर के सामने बात करता है खत्म नबूवत पर। हजरत सैयदना अबू बकर सिद्दीक ने पूरी खिलाफत लगा दी थी, 700 सहाबा शहीद हुए, मरकज भी जल गया, टूट गया, तवज्जो है, यार्ड भी बढ़ गया और खत्म नबूवत जिंदा है। बोलो सुभान अल्लाह। अब किस करामत की चीज चाहते हो? कोई दज्जाल को गिरा सकता था, लेकिन वही खुदा जो नमरूद को छोड़ दे लेकिन नबी के सामने आए तो गिरा दे, फिरौन को छोड़ दे लेकिन नबी के सामने आए तो गिरा दे, अबू लहब को छोड़ दे नबी के सामने आए तो गिरा दे, दज्जाल तू लाखों को मार दे तो छोड़ दे, तो हुजूर की खत्म नबूवत के नाम पर आए खुदा तुझे जमीन पर। बोलो सुभान अल्लाह, जिंदाबाद ताजदार खत्म नबूवत। ये तकरीरें यहां से नहीं सुनना, यहां से सुनना, यहां से सुनोगे घबराओगे, यहां से सुनोगे मदीना मदीना हो जाएगा। अब कलमा पढ़ना तो मजा आएगा कि करूं तेरे नाम पे मैं जान फिदा, या रसूल अल्लाह करूं तेरे नाम पे मैं जान फिदा, नब एक जान दो जहां फिदा, दो जहां से भी नहीं जी भरा, करूं क्या करोड़ों जहां नहीं। बोलो सुभान। गजवा ओहद हो गई, तकरीर खत्म कर रहा हूं। गजवा ओहद हो गई, सरकार के मुबारक चचा शहीद हो गए, 70 साहबा शहीद हो गए। एक औरत शाम के वक्त दौड़ते हुए आ रही है, किसी से पूछा हुजूर कहाँ है? कह लगे तुम फला हो? कहाँ? क्या तुम्हारा बाप मारा गया? कह लगे हुजूर कहाँ? आगे जाती हैं, सुनो सुनो मुसलमानों, ये चश्मे फलक ने ये हकीकत भी देखी है। हर चीज को किस्सा कहानी ना समझो। आगे जाती है तो कोई रोक कर कहता कहां, कहा हुजूर कहां है, कैसे हैं? कहा तेरा शौहर मार दिया गया। बाप की खबर पहले, शौहर की। अब वो और आगे जाती हैं, ओहद का वाकया पढ़ो, ओहद का वाकया पढ़ो, किस तरह जान देकर हुजूर की नामूस को बचाया गया। आगे जाती हैं, वो कहा जाते तेरा भाई मर गया। एक खातून का आसरा उसका बाप होता है, एक खातून का आसरा उसका शौहर होता है, एक खातून का आसरा उसका भाई होता है, तीनों मार दिए गए गजवा ओहद में। वो कहने लगी हुजूर कहाँ है? सरकार जब सामने आए तो कहा हुजूर जब आप सलामत है ना, फिर कोई मुश्किल मुश्किल ही नहीं है। सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह सुभान अल्लाह। खत्म नबूवत जिंदाबाद। मैं आपके पांव पर हाथ रखूंगा, हाथ पांव पर हाथ रख के वास्ता देता हूं, हाथ उठाकर खुदा की बारगाह में इस सच्चाई का वादा करो, वारे न्यारे ना हो जाए तो फिर कहना हुजूर के इस हक की वफादारी पर ताजदारे खत्म नबूवत। हदीस सुनिए, बात खत्म। हुजूर फरमाते हैं इन्ना मसली व मसलुल अंबिया। सुनो सरकार के गुलामों, जिनकी वालदाएं चली गई अल्लाह उनको जन्नत भेजे, जिनकी वालिद चले गए अल्लाह जन्नत भेजे, जिनकी अम्मा हयात हैं अल्लाह उनकी खिदमत करने की हमें तौफीक दे और उनका साया सलामत रखे, वालिद का साया सलामत रखे। तुम वाकई में नेक लोगों की औलाद हो, इसलिए तुम्हारे चेहरे हुजूर के नाम पर चमकते हैं, वरना लोगों की राल पैसे के आगे खड़ी गिरती है, लेकिन जिसे हुजूर की मोहब्बत लगती है ना तो वो यही कहता उन्हें जाना उन्हें माना, न रखा गैर से काम, लिल्लाहिल हम्द मैं दुनिया से मुसलमान गया। इमाम अहमद रजा से किसी ने पूछा दिल क्या होता है? फरमाओ तो जानवर के पास भी होता है। का मोमिन का दिल क्या होता है? का सर क्या होता है? फरमाओ तो जानवर के पास भी होता है। का मोमिन का क्या है? तो फरमा मोमिन का दिल और मोमिन का सर। तो फरमा दिल है वो दिल जो तेरी याद से मामूर रहा, सर है वो सर या रसूल अल्लाह जो तेरे कदमों पे कुर्बान हुआ। बोलो सुभान अल्लाह। दिल है वो दिल, खुदा की कसम बंदा उस वक्त तक ईमान की लज्जत नहीं पा सकता जब सारे रिश्तों में सबसे ऊंचा रिश्ता सरकार का न ले आए। बोलो सुभान अल्लाह। गाजी साहब को जब फांसी का ऑर्डर होने लगा, गए थे तो जब फांसी पर चढ़े तो 8 किलो वजन बढ़ा हुआ। कितना?
कुछ लोगों की तारीख ऐसी है, अल्लाह माफ फरमा, उनको घसीट के फंदे तक ले जा रही है। गाजी झूमते हुए जा रहा था, जब उसको उठाया, आम नहीं था, कमांडो था, 27 गोलियां घुसेड़ी अंदर। ये मैं आपको बताऊं, वो आम नहीं था, फिजिकल तौर पर फिट था, जो है आपकी, लेकिन इश्क किसको कहते हैं देखिए आप। उसने आखिर में कहा था, सर आप हुजूर के बारे में ना बोले। उसने कहा स्टूपिड, शट अप। उसने कहा अच्छा आप। फिर जब वो खाना खाकर आया तो उसने एक फायर मिस के 27 घुसेड़ दिया और उसको बता दिया कि जनाब ये बाजू में ताकत भी, दहन में जबान तुम्हारे लिए, बदर में है जान तुम्हारे लिए। हमने नहीं बोला था उसको, ना हम जानते हैं उसको। जो है जब आप देखिए कायदे आजम ने जिसका मुकदमा लड़ा था, गाजी इल्मुद्दीन, हम तो पैदा भी नहीं हुए, तारीख पढ़िए मेरे दोस्तों। राजपाल हिंदू ने हुजूर के खिलाफ गंदी किताब लिखी, ये अनारकली लाहौर, अनारकली लाहौर में उसका प्रेस था छोटा सा। राजपाल ने हुजूर के लिए गाली की माजल्ला किताब लिखी। उलमा मीटिंग कर रहे हैं, वो तरकान जो होता ना कारपेंटर, कारपेंटर कारपेंटर का लड़का 16-17 साल का, वो आया मौलवियों के पास खड़ा हो गया। क्या हो गया जी? कह रहे गया उसने नबी पाक की गुस्ताखी की, मार दी। तो उसको मुंह देख रहे, वो गया और सिक्स से उसने खंजर खरीदा। मैं तो तारीख पढ़ रहा हूं, मैं तो ऐसा ना हो तो कहना। और वो सिख का बाद में बयान है कि ये पहला मुझे ग्राहक ऐसा मिला कि जिसने ले देने की जितना बोला उतने में ले लिया। और राजपाल के पीछे गया और जाकर पहला जब वार किया, और आगे पठान के लकड़ी का टाल था, आकर छुप गया, इसलिए कि अगर बच गया तो दोबारा जाऊंगा और मर गया तो पेशी दूंगा। वो मर गया तो खंजर फेंक के सामने आ गए कि मेरा वारा है। का क्यों? का इसने मेरे आका की बेदबी की है। बोलो। और जब उनको फांसी दी गई मियांवाली जेल के अंदर, तो अल्लामा इकबाल ने उनको कब्र में उतारा। सैयदों के सरदार सैयद जमात अली शाह साहब, मुहद्दिस अली पूरी ने, वो हुसैनी शिराजी सैयद है, अपनी दाढ़ी से आपने उनके पांव साफ किए। किसी ने कहा चेहरा खोल के दिखाओ, फरमान ना। जमात अली शाह साहब बूढ़े हो गए थे, उन्होंने फरमान ना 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 ना, गाजी का चेहरा नहीं, उसके पांव देखूंगा। बोलो सुभान। इसको कहते हैं वफादारी, मां दूध इसलिए पिलाती है मेरे दोस्त। पांव खोले गए, सैयद साहब शिराजी हुसैनी सैयद अपनी दाढ़ी मुबारक से हजरत गाजी अल-मुद्दीन के पांव को साफ किया है। और फिर अल्लामा इकबाल ने कब्र में उतारते हुए कहा कि हम नाते लिखते गए, तरकाना दा पुत्र बाजी ले गया। हम तो नाते ही लिखते रह गए, लेकिन बाजी तो तरकाना दा पुत्र बाजी ले गया। ले गया वो बाजी जिसने ना मदरसा पढ़ा था ना कुछ पढ़ा था, उसने इश्क पढ़ लिया, अल्लाह ने उसको कबूल कर लिया। बोलिए ताजदार खत्म नबूवत, ताजदार खत्म नबूवत। ओ भाई, चूहा शेर की बात सुने तो शेर हो जाता है, और शेर अगर चूहे और कौवे के साथ रहे तो वो भी कौवा हो जाता है। तो शेरों की सुना करो, बाज कौवे के साथ बैठे तो कौवा हो जाता है, कौवा बाज के साथ बैठे तो उसमें भी खुददारी आ जाती है। हम में अगर कुछ नहीं है तो किस्सा अली का कभी पढ़ के देखो, हम में कुछ नहीं है तो किस्सा हुसैन का पढ़कर देखो, हम में कुछ नहीं है तो किस्सा उमर और फारूक का पढ़कर देखो, हम में कुछ नहीं है तो किस्सा फजल हक खैराबादी का पढ़कर देखो, गाजी मुमताज का पढ़कर देखो, गाजी अल-मुद्दीन का पढ़कर देखो। बात खत्म हो रही है। हुजूर फरमाते अपने सहाबा से, मेरी मिसाल और मेरे मुझसे पहले जो अंबिया हैं उनकी मिसाल ऐसी है कि रजुलिन बनादार, जैसे एक बंदे ने महल बनाया। हुजूर फरमा रहे हैं कि मेरी मिसाल और मुझसे पहले, ये जो भी भगोड़ा आने वाला है नवाशरीफ, कह रहा कादियान हमारे भाई हैं, अल आयाज़ु बिल्लाह, अल आयाज़ु बिल्लाह, खुदा की लानत हो तेरे जुमले पर, हमारा किसी जमात से कोई ताल्लुक नहीं। जो हुजूर का अदब करेगा टोपी उसके कदमों में रखेंगे। तवज्जो है आपकी? हाँ। तो हम इनसे भी मुतालबा करते हैं कि अगर उसकी जमात में हो तो इससे बेजारी करो, वरना लटका दिए जाओगे खुदा की बारगाह में। तवज्जो है। अब मैं अगर तेरे लीडर के खिलाफ बोल रहा हूँ तो दिमाग में मनसूबा बना रहा होगा, तो जो तू रसूलुल्लाह के दुश्मन को भाई कह रहा है तो मैं तुझे माफ कर दूँ कैसे?
वो जितना है उतना देना। ये भाई का पाकीजा लफ्ज तो ये हुजूर के वफादारों के लिए है, तवज्जो है, भाई का लफ्ज उसके लिए जो माज़ अल्लाह खुद को मोहम्मद रसूलुल्लाह कहे। मुसलमानों को गंदी गालियां दे माज़ अल्लाह, कई बातें ऐसी मेरे दोस्तों मैं माइक पर बोलूं आपका जहन नहीं बना, इतनी गंदी गंदी गालियां उसने सहाबा के लिए लिखी है, हजरत ईसा के लिए लिखी है, सैयदा मरियम के लिए लिखी है। तवज्जो है, कुछ दिन पहले एक कादियानी सरगोधा से भागा और ट्रंप की हुकूमत थी, आपने देखा होगा, वो ट्रंप के पास गया टेढ़ी टोपी पहनकर, कहता मेरी जान को खतरा है और मुझे वो लोग काफिर कहते हैं। तो किसी मुसलमान ने वहां पर ट्रंप से बात पहुंचाई कि बेशर्मो तुम खुद को ईसाई कहते हो ना, हमें तो छोड़ो, जरा मिर्जा की किताबें खोल कर देखो उसने हजरत सैयदा मरियम को कितनी गंदी गालियां दी, हम ईसाइयों को कहते हैं तुम हमारे बुग्ज में उनको पाल रहे हो। तवज्जो है, बरतानिया को हम कह रहे हैं तुम हमारे बुग्ज में उनको पाल रहे हो, लेकिन कभी मिर्जा की किताबें उठाकर देखो, माज अल्लाह हमारा कुरान तो सैयदा मरियम को पाकीज़ा आफीफा उनके नाम की पूरी सूरत उतरती है। बोलो सुभान अल्लाह। हजरत ईसा अलैहि सलाम रूहुल्लाह हैं, मिर्जा गुलाम अहमद कादियानी ने उनको गंदी गालियां दी हैं और खुद को ईसा लिखा है। तो मैं ईसाइयों से कहता हूं कि हमें तो छोड़ो, लेकिन तुम वाकई में अगर हजरत ईसा के मानने वाले हो तो तुम्हारी शक्ल पर लानत हो कि तुम्हारे नबी को इतनी गंदी गालियां दी है फिर तुम उनको पौंड और एड देकर मुसलमानों पर मुसल्लत करते हो। इंसाफ है कि नहीं, इंसाफ की बात है कि नहीं, हमें छोड़ो तुम उसके साथ करते हो। सुनो मेरे दोस्तों हदीस पाक और बात को खत्म करते हैं। सरकार फरमाते हैं अपनी उम्मत से हुजूर को आखिरी नबी मानना कितना जरूरी है, सरकार एक मिसाल से समझाते हैं। सरकार फरमाते हैं मेरी मिसाल, अपने बारे में हुजूर कहते हैं मेरी मिसाल और मुझसे पहले जो नबी गुजर गए उनकी मिसाल कैसी है। फरमाया जैसे किसी बंदे ने एक महल बनाया हो, अहसनहु व अजमलहु, उसको बहुत खूबसूरत बनाया हो, लेकिन उसमें एक ईंट ना लगाई थी, बस लोग आए और घूमने लगे, चक्कर मारने लगे, एक एक दीवार को देखने लगे, और उन जो उस पूरे महल की बुनियाद जो एक ईंट पर थी वो ईंट वहां नहीं लगी थी, तो लोग ताज्जुब करके कहने लगे हाय ये आखिरी ईंट लग जाती ना तो महल का हुस्न बहाल हो जाता। तो हुजूर फरमाते हैं वो कसर नबूवत है, वो अना हाज़िहि लबना, उसकी आखिरी ईंट मैं हूं। यानी जब मैं आ गया तो कसर नबूवत मुकम्मल हो गया। कितने सिंपल अंदाज में इस हदीस में क्लियर कर दिया कि एक ईंट नहीं लगी थी। क्या फरमाया, लोग उस महल में घूम रहे थे, उसकी खिड़की की तारीफ करते थे, उसकी दीवार की तारीफ करते थे, लेकिन जब उसकी मरकजी दीवार पर आए तो एक ईंट नहीं लगी थी। तो लोग एक दूसरे से कहने लगे यार महल इतना अच्छा बना है, महल इतना अच्छा बना है, लेकिन काश ये आखिरी ईंट लग जाती ना तो महल मुकम्मल हो जाता। तो हुजूर कहते अना हाज़िहि लबना, उस महल की आखिरी ईंट मैं हूं। इस मिसाल से क्या पता चला, यानी कसर नबूवत, नबूवत का महल आखिरी ईंट मैं था, लगने के बाद मुकम्मल हो गया है, अब ना उसमें कोई कमी होगी ना उसमें कोई इजाफा होगा। इस अकीदे को कहते हैं अकीदा है खत्म नबूवत। अभी इलेक्शन होने वाले हैं, आपके पास ये आएंगे दरवाजे पर, इनको कहना है जमान मबान का सौदा छोड़ यार, 40 साल ऐसे बेवकूफ बनते रहे, मोबाइल खोल के उसके मुंह पर रखना कि हुजूर को खातमुन नबीन मानते हो कहने के क्या करने भाई, आप बोलने में क्या आगे, मुसलमान हो ना तो फिर क्या शर्म है, आप अगर बोल नहीं सकते तो आगे के दरवाजे पर जाओ, ये दरवाजा टूटा हुआ है लेकिन बेगैरत का नहीं है, वफादार का। तवज्जो है, ताजदार खत्म नबूवत, गुलाम है, गुलाम है रसूल के, गुलाम है, गुलाम ये रसूल में मौत भी कबूल है जो हो ना इश्क मुस्तफ़ा। अल्लाह रब्बुल आलमीन इस सबक पर मुझे और आपको अमल की तौफीक दे, नमाजों की पाबंदी करें, अल्लाह ये जिक्र की महफिल इस पूरे इलाके पर इसकी रहमतों को उतारे। हमने तकरीर नहीं की है मेरे दोस्तों, बहुत अजीब हालात है, एक दूसरे को बेदार किया है। सबक याद रहेगा, सबक याद रहेगा, मेरे आका जैसा कोई नहीं है, मेरे आका जैसा। अल्लाह रब्बुल आलमीन मेरे मुल्क पाकिस्तान को सलामत रखे, अल्लाह आलम इस्लाम को सलामत रखे, जितने नौजवान बच्चे मेरे भाई बैठे हैं अल्लाह तमाम को सलामती दे, और नई यूथ आए सियासत के अंदर, नया टैलेंट आए,
और वो हक को हक कहने वाले लोग आए, नए फ्रेश चेहरे आए जो लोगों की जरूरत की भी तकमील करें, आइन की भी पाकिस्तान पासदारी करे, इस्तेहकाम और मकसदीत पाकिस्तान को मुकम्मल करे, और एक मजलूम जब अपनी झोली फैला कर अपना मुकदमा पेश करे तो वह जानिबदारी ना कहे, सच को सच कहें, गलत को गलत कहें। वो लेकिन एक ही चक्की चल रही है, अगर लोग बदलते नहीं तो फिर वोट देने की जरूरत भी नहीं है, क्योंकि वोट जो है वो अमानत है। हम गलत बंदे के हिस्से में डालकर शेर वाले नहीं बन सकते। हम कह सकते हैं गर्दन गिर सकती है, डब्बे में किसी के वोट जा नहीं सकता। डब्बे में वोट जाएगा तो खत्म नबूवत के नाम पर जाएगा, गरीब की मदद के नाम पर जाएगा, अस्पताल के नाम पर जाएगा, गरीब लोगों की तालीम के नाम पर जाएगा, पाकिस्तान के इस्तेहकाम के नाम पर जाएगा, पाकिस्तान की सरबुलंदी के लिए जाएगा, इस्लाम के निज़ाम को नाफिस करने के लिए जाएगा, अकलियतों को उनके जायज हुकूक देने के लिए जाएगा। ऐसा टैलेंट आए तब वोट दो, वरना छोड़ो मेरे दोस्तों, जिंदगी मुख्तसर है, जान अल्लाह को देनी है, कलमा अल्लाह का पढ़ते हैं। हुजूर मुझे और आपको अल्लाह रब्बुल आलमीन वफादारी रसूल पर अल्लाह सलामत रखे। व आखिर दावाना अनिल हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन।